it, right? So inshallah, we start from today. The topic, the subject you have is business communication and report writing. And I would say something about it, that business communication, you know very well, nowadays is going to be a very important, you can say, skill. If you are working like in a company or any firm or any government institute or organization, or it's going to be private, whatever, but your business communication skills, your communication skills are going to be on the top. Then report writing is going to be, you can say, it's an umbrella term. You won't say that we are going to be just discussing how to write reports, but there are many, many things falling in the section of correspondence, right? So first, I would today I'm going to be introducing myself with you. As I told you, my name is Nahid Bakar, and I have written a little, very short profile on this slide so that you get a better idea of myself. I am going to be teaching you here BCRW, Business Communication and Report Writing. I have experience of more than 22 years. You will be surprised to learn that it's going to be two experienced person I am. And the subject I've been teaching, like I would say I have expertise on that. These are communication, presentations, business English, correspondence, report writing, CV. All these are going to be my special areas where I teach. I not only teach, but I train as well. So you can read the, I have written my profile over there. I'm a corporate trainer. I teach teachers as well. And you can say teachers trainer as well. I write books. I compose syllabi, syllabus. I have written many books and past paper solutions and articles as well. I used to write for newspapers. And along with that, I'm even organizer wherever I like work. As a faculty, usually permanent faculty, and I also am in the role of examiner. So you can say it's going to be not, I would say, many achievements, but it's a few on my page that I do and I've been doing. My university was Punjab University, Education University, and Lahore College. So these are my institutes from where I got my education. And I live in Lahore, and I've been living in Lahore since my birth, right? So I'm pure Lahoriite, you may say. Okay, but I'm not that Lahoriite that's going to be eating siri pie and, you know, morning nashta and all that. Not that type, you know. But I really appreciate people if they are doing it. And I know most of you are not from Lahore, but every city is going to be having a speciality, I know. That's the people, not only the people, they have different traits over there. Along with that, they have different style, living way of eating habits, you may say. So they are different people. We have a big country having lot many cultures, right? Okay. Before we start that, I would like you to go through the syllabus, and I would share with you the syllabus, which I have actually downloaded from your website. So you are supposed to download it as well. You see that this is going to be the subject number 3 for level 1. And here they have also given over there the weightage. That if when we are preparing for exam, we are supposed to consider the weightage that we are laying emphasis on the particular area. But you know, one thing very important I would tell you. My own experience says, when we sit in the examination, you know, there is going to be all material in the form of a data there, data bank there. What they do, they are giving you the paper, and sometimes the paper is not going to follow the weightage as it is given. But I would keep on telling you which topic is very important from examination point of view, right? So okay, students, you may be asking me something. At the end of the class, I would ask you certain things. I may reply to that, and definitely make your mind up to this idea that you are going to be, some of you would be, and our people who are helping me over here, your managers, they would also assist me and you as well to create group. You are going to create a group that's going to be WhatsApp group.
it's all up to you whether people are going to be making into two groups or three groups, or maybe male and female, they are going to be different groups. But I would like to have groups so that I would be sharing with you regularly the material I want you to learn, right? So I would be doing it. So coming to the topics, just go through the topics. I mean, just have a look. It's going to be a bird's eye view, I would say. It's going to be just a window shopping. We are not going to do shopping right now. We are just doing window shopping and going through the topics. The first topic is part A is going to have weightage of 35%. Fundamentals of effective business communication. You know, this topic is all about what communication is, what are different processes, like what's the process of communication, what are the components, you can say, or the factors that are making communication possible, and so what are the characteristics of successful communication, what are the barriers, because, you know, things don't go that smooth. Itni seedha seedha sab kuch nahi jata. I say something to you, तुम्हें बात अगर समझ नहीं आती तो देर आर गोइंग टू बी लॉट मेनी बैरियर्स, दे आर इंटरप्टिंग. आपकी तरफ भी हो सकते हैं, मेरी तरफ भी हो सकते हैं. तो बहुत सारे बैरियर्स जो हैं वो प्रॉब्लम क्रिएट करते हैं. उसके बाद हमने वी हैव टू स्टडी अबाउट कम्युनिकेशन इन ऑर्गेनाइजेशन. एक तो हमने जनरल कम्युनिकेशन की बात की, दैट व्हाट कम्युनिकेशन इज एक्चुअली, वेदर यू आर एट होम टॉकिंग टू योर सिबलिंग्स, योर पेरेंट्स, घर वाले लोगों के साथ बात कर रहे हो, और यू आर टॉकिंग टू योर फ्रेंड्स, वहां पे बात कर रहे होते हो, ठीक है. तो आपका जो आप जिस तरीके से बात कर रहे होते हो, वी आर टॉकिंग अबाउट दैट. बट पर्टिकुलरली व्हेन यू आर इन एन ऑर्गेनाइजेशन, और वहां पे तुमने कैसे बात करनी है, मुझे पहले ये तो पता चले कि जिस ऑर्गेनाइजेशन में मैं काम कर रही हूँ या आप काम कर रहे हो, उसका क्या तरीका है, व्हाट काइंड ऑफ स्ट्रक्चर दे हैव, कौन किससे बात कर सकता है, उन्होंने क्या हमें पैरामीटर्स दिए हुए. वी हैव टू टॉक ऑन इट. Then we would also see there is going to be a formal networking ho jayegi wahan pe, jahan pe log jo hai ek network sa banayenge, and they connect with like them, they are talking, the interdepartmental communication ho rahi hai, ya ek organization jo hai that's going to have geographically dispersed offices hain, koi regional offices hain, how they are communicating to them, kis tarah se baat kar rahe hote hain, ye sara hum dekhenge. Iske ilawa hum ye bhi dekhenge ki when we are in a very formal context, bade hi formal context mein baat kare honge, wahan par bhi informal communication hogi. Like we can't stop it. Ke aap agar achhe colleague hain and you also become good friend, to aap kaise friend se baatein nahi karoge? Karoge na, aap koi na koi unke ghar ki baat, aap apne ghar se baat koi karke aaye hain, you are talking about your like hum commute karke aa rahe hain, raste mein koi cheez dekhi hai, या कोई नई मूवी आ गई है उसकी बात करनी है, क्रिकेट मैच चल रहा है उसकी बात करनी है, फुटबॉल में क्या हो रहा है, हम वी टॉक, राइट, वी टॉक ऑन पॉलिटिक्स इवन, बात कर दो, इट्स वेरी इट्स नॉट गुड आइडिया टू टॉक ऑन पॉलिटिक्स व्हेन यू आर इन ऑफिस, क्योंकि उससे लड़ाई बड़ी हो जाती है. तो इट्स बेटर यू स्टे अवे फ्रॉम पॉलिटिक्स एंड ऑल दैट. और एक पॉलिटिक्स वो भी होती है, दे आर एक्चुअली विद इन द ऑर्गेनाइजेशन, लोग जो है वो एक दूसरे की लेग पुलिंग कर रहे हैं, एक लोग दूसरों के साथ कॉन्फ्लिक्ट आ जाते हैं. So these things we also would be seeing is subject ke andar hum wo sari cheeze padhenge. Ab main aapko ek choti si pehle baat, before I move on to giving you introduction of the syllabus, ek baat aur badi zaruri bata do. What subjects I take, like I would say, I won't say ki main sirf communication padha rahi hu, I would say I teach soft skills. Ab koi puchhe ye soft skills kya hoti hain, there is, what is the difference between soft skills and hard skills, ye kya hoti hain. Hard skills jo hai wo ek technical cheez hai jo aapko aati hai, आप वो दिखा सकते हैं, मगर जो सॉफ्ट स्किल्स है ना वो आपके अंदर से हैं, आपकी कम्युनिकेशन स्किल्स, आपकी अच्छी प्रेजेंटेशन स्किल्स, आपकी एनालिटिकल स्किल्स, आपकी प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स, ये सब कुछ क्या है, लोगों से बात कर सकते हो, इंटरपर्सनल स्किल्स हैं तुम्हारी, ठीक है, या टीम वर्क कर सकते हो, तुम्हारे अंदर लीडरशिप स्किल्स हैं. तो ये सारी चीजें जो है, स्किल्स जो है, दीज आर कलेक्टिवली कॉल्ड सॉफ्ट स्किल्स. तो मैं ये कहूंगी कि जितनी भी सॉफ्ट स्किल्स की बात हम इस सब्जेक्ट के अंदर करेंगे, दैट वुड डेफिनेटली हेल्प यू अलॉट. और आप बिलीव करो कि दिस टॉपिक आई ऑलवेज थिंक एंड कंसिडर द मोस्ट इम्पॉर्टेंट वन. तुम्हें अकाउंटिंग भी आ जाएगी, यू विल ऑल्सो लर्न टैक्स भी कैसे करना है, वो भी आ जाएगा, लॉ की भी बातें तुम्हें सारी आ जाएंगी, लेकिन इन सारी बातों को हाउ वुड यू कम्युनिकेट टू अदर्स, तुम कैसे कर पाओगे. Like a doctor, if convincing the patient कि तुम्हें ये treatment चाहिए
और इस तरह तुम ये करोगे, या एक लॉयर जो है वो आपको कन्विंस करता है या कोर्ट में कन्विंस करता है, तो हाउ विद कम्युनिकेशन? तो आपकी कम्युनिकेशन स्किल जो है विच आर वेरी मच रिक्वायर्ड, ठीक है? तो मैं अभी आपको इसको इम्प्रूव करने का तरीका, हाउ वुड यू बी एबल टू स्पीक गुड इंग्लिश, उसकी बात भी मैं करूंगी जरूर. एंड यू नो आई वुड बी हैविंग अ मिक्सचर ऑफ उर्दू एंड इंग्लिश. आई वॉन्ट स्पीक पंजाबी एट ऑल, बट उर्दू उर्दू एंड इंग्लिश आई वुड स्पीक इन अ वे कि आप भी थोड़ी सी अपनी इम्प्रूव करोगे. आई कैन जस्ट बी फिक्स्ड ऑन इंग्लिश एज वेल, लेकिन मैं थोड़ा सा इसलिए करती हूँ, मिक्सअप करती हूँ कि बच्चे जो हैं हर तरह के होते हैं. आई हैव एन एक्सपीरियंस कि आप डिफरेंट बैकग्राउंड के होते हो, सो यू बेटर अंडरस्टैंड मी, क्योंकि हमारा ये कम्युनिकेशन का क्लास है. वी आर नॉट गोइंग टू हैव बी हैविंग एनी मिस कम्युनिकेशन इन द इन कम्युनिकेशन क्लास. समझ रहे मेरी बात को? क्लास कम्युनिकेशन की है तो कोई मिस कम्युनिकेशन नहीं होनी चाहिए, हमें हर बात जो है वो क्लियर पता होनी चाहिए. और ये भी है, जरा सबर करके आप सबने रहना है. इट डजंट मीन कि आप एक ही छलांग में एवरीथिंग यू आर गोइंग टू लर्न. आपको अभी पूरा ये जो वीक है ना, ये समझ लीजिए एक ओरिएंटेशन वीक होगा आपका. ये आपको बहुत सी चीजों की समझ आएगी. यू विल अंडरस्टैंड टीचर्स, यू विल डेवलप केमिस्ट्री विद द टीचर, यू विल ट्राई टू फोकस योर अटेंशन ऑन दैट. एक बात बस याद रखा करो, जो भी आप क्लास पढ़े होते हो, वॉट इज रिक्वायर्ड इज योर फोकस. आपका अगर फोकस नहीं है, आप ऐसे रूम में बैठे हैं जहाँ कोई आ रहा जा रहा है, या बीच में तुम नाश्ता करना शुरू कर देते हो, या तुम अपना फोन पे कुछ चेक करना शुरू कर देते हो, तो यू आर डिस्ट्रैक्टेड. यू कांट फोकस योर अटेंशन ऑन टू वॉट, तुम्हारी लर्निंग के ऊपर, ठीक है? तो ये बात बड़ी जरूरी है. और आपको मेरी बड़ा फेवरेट सब्जेक्ट है साइकोलॉजी. आई वेन एवर आई फाइंड एन आर्टिकल ऑन दैट, मैं साइकोलॉजी का बहुत चीजें पढ़ती हूँ. तो आपको ये बता दूं कि हमारे ब्रेन के अंदर जो मेमोरी होती है वो एक जगह नहीं होती, बहुत सी जगहों पे स्कैटर्ड होती है, ठीक है? मेमोरी सेल्स हमारे, और वो कहीं ना कहीं से मूव करती रहती है अगर हम कनेक्टिविटी ढूंढती रहती है. से आई एम टीचिंग यू राइट नाउ, ठीक है? आप, हो सकता है आपको मेरी आवाज किसी से मैच करती लगे, आपके कि मिस की आवाज जो है फलां पर्सन से मिलती है, ओके ठीक है फाइन, या स्टाइल उनका फलां से मिलता है, या ये पढ़ा रही है मुझे पहले से आता है, या मैं बिल्कुल नहीं आता. इट्स ऑल एक्चुअली दैट्स हैविंग अ लिंक विद योर मेमोरी सेल्स, उसके साथ साथ कनेक्शन बन रहा है. और जब तक ये तुम फोकस नहीं रखोगे, यू कांट डू दैट, आई एम टेलिंग यू, कुछ भी नहीं होगा. अटेंशन को डाइवर्ट नहीं करना, फोकस होकर करें. और एक रिक्वेस्ट करूंगी सब बच्चों से, सब जब क्लासेस हो रही होती हैं, टेबल पे बैठ के पढ़ा करो, ठीक है? टेबल पे बैठ जाया करो, सीधे होके बैठा करो. मैं आपको इसके ऊपर भी बड़ी कहानी बताऊंगी कि व्हाई शुड यू बी सिटिंग स्ट्रेट व्हेन यू आर लिसनिंग टू समबडी इन ऑर्डर टू अब्सॉर्ब द मैक्सिमम इन्फॉर्मेशन, ठीक है? तो ये हम जो है इसके ऊपर बात करेंगे. आगे जो आपका टॉपिक आ रहा है उसमें है जी ओरल कम्युनिकेशन की बात होगी. ओरल कम्युनिकेशन में हम ओरली बात करेंगे और इसके बहुत सारे तरीके होंगे. और उसमें सबसे इम्पॉर्टेंट होगा, जब ओरल बात करेंगे, हम कॉन्वर्सेशन कर रहे होते हैं, टू साइड कम्युनिकेशन हो रही होती है, ओवर देयर द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग इज लाइक आपको अपनी लिसनिंग को बहुत स्ट्रांग करना है. क्योंकि हम में से बहुत सारे लोग हैं, दे कैन स्पीक गुड बट दे कांट लिसन. अगर तुम लिसनिंग नहीं करोगे तो हाउ वुड यू बी अंडरस्टैंडिंग कि तुमने क्या समझा, तुम्हें क्या समझ आएगी? तो गुड लिसनर होने के लिए आपको क्या करना है, अटेंटिव रहना है, अपनी फोकस जो है रखना है. योर एनालिटिकल स्किल्स, योर एसिमिलेशन स्किल्स शुड बी वर्किंग, साथ साथ तुम एब्जॉर्ब कर रहे हो. और फिर जब हम कोई ओरल बात कर रहे होते हैं तो उसमें नॉन वर्बल कम्युनिकेशन जो होती है, ये नॉन वर्बल सिग्नल जो होती हैं, वो आपको बहुत ज्यादा हेल्प करती हैं. कोई पर्सन अगर बात कर रहा है तो उसका जो बॉडी लैंग्वेज है ना, दैट मैटर्स अलॉट. क्योंकि अगर फॉर इंस्टेंस एक बंदा जो है वो आपसे वादा कर रहा है और चेहरे पे झूठ है, तो व्हाट वुड वी डू? यू वॉन्ट रिलाय ऑन द पर्सन. आप कहेंगे ऐसे कर रहा है, ये काम नहीं करेगा, उसका चेहरा देखा था. तो दिस इज व्हाट यू डू. अब मैं ये भी आपको बताऊंगी नॉन वर्बल के अंदर कि हम डिफरेंट कल्चर के लोग नॉन वर्बल कम्युनिकेशन को डिफरेंट तरीके से पिक करते हैं. मैं आपको ये बात भी बताऊंगी. हम ना सिर्फ सिलेबस को कवर करेंगे, मगर हम एक बहुत अच्छा इंसान बनने की भी कोशिश करेंगे. इट डजंट मीन दैट खुदा ना खास्ता कि आप जो है वो अच्छे इंसान नहीं है. आई जस्ट वॉन्ट टू से वेल ग्रूम्ड पर्सन. आप समझ रहे हो ना, वेल ग्रूम्ड का मतलब है कि आपकी ग्रूमिंग हो जाए, आप बहुत सी चीजों को अंडरस्टैंड करें, आपकी पर्सनैलिटी जो है उसमें डेवलपमेंट आए और टेंजिबल चेंज आए कि आप जो है अभी तक आपने FA, FSC, A-levels जो भी आप लोगों ने किया होगा, उसके बाद वट यू डू नेक्स्ट, आप उसको कैसे इम्प्रूव करेंगे उसके ऊपर, ठीक है? हम इस पे बात करेंगे.
फिर आपका एक टॉपिक आएगा इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन, बहुत ही ये भी इम्पोर्टेंट टॉपिक है। इसकी कुछ यूनिवर्सल्स हैं, कुछ एक्सियम्स हैं, कुछ पर्पजेज हैं, ये सारा कुछ मैं आपको जहां जहां से मैं समझती हूँ कि बहुत इंपॉर्टेंट है आपको पढ़ना, आई विल बी शेयरिंग विद यू नोट्स। और आई आई टोल्ड यू कि मैं आपके साथ बुक्स जो है वो आप डाउनलोड कर लोगे, बुक्स आपको दे दूंगी, वहां से पढ़ोगे, नोट से पढ़ोगे और इंशाल्लाह आपकी तैयारी होगी। एंड आई विल बी शेयरिंग विद यू प्लेंटी ऑफ एमसीक्यूज ताकि तुम्हें पता हो कि एमसीक्यूज कैसे बनते हैं। और एक और मैं आपको बहुत अच्छा टिप बताती हूँ कि जब भी आपको टाइम मिला करे, लाइक यू हैव 3 डेज क्लासेस एंड देर आर सो मेनी डेज ऑफ, तुम्हारा वीकेंड तो बहुत ही लंबा हो गया अभी, तो व्हाट वुड यू डू कि आप अगर एक टॉपिक पढ़ते हो तो यू कैन गूगल, इवन सर्च करो तो तुम्हें उसी टॉपिक पे एमसीक्यूज मिलेंगे, सॉल्व एमसीक्यूज मिलेंगे या एक्सरसाइजेस मिलेंगे, यू कैन डू योर सेल्फ एंड यू कैन सॉल्व देम। आप ऐसा भी कर सकते हो, अपने टाइम को प्रोडक्टिव बनाइए, यू आर डूइंग समथिंग विच इज वेरी वेरी प्रोडक्टिव, ठीक है, आपने ये करना है। उसके बाद आपके पास रिटन कम्युनिकेशन आ जाएगी जिसमें आपने देखना है कि जी जब आप लिखेंगे तो क्या लिखेंगे। यहाँ पर एक चीज जो मैं जिससे डिसएग्री करूंगी, आपके सिलेबस में लिखी हुई है, उन्होंने कहा है कि जी 7 C's जो है ऑफ इफेक्टिव कम्युनिकेशन हम पढ़ेंगे, बट बिलीव मी जो ये 7 C's की बात लिखी हुई है, अगर आप में से somebody is familiar with the term already, तो ये रिटन भी होती है और ओरल भी होती है, आपने इन प्रिंसिपल्स को फॉलो करना है। इट्स टू अर्ली टू टॉक अबाउट इट, बहुत ही प्री मेच्योर हो जाएगा। मैं आपके साथ जब इस टॉपिक पे आऊंगी तो बहुत डिटेल में आपसे बात करूंगी। इसके बाद जी आपके पास नेक्स्ट 40% का आपके मैसेजेस, रिपोर्ट्स एंड प्रपोजल एंड मेमोज, सर्कुलर्स, ये सारे बनाने सीखोगे। और ना सिर्फ ये कि बल्कि लेटर्स जो है उसका फॉर्मेट क्या होगा, विच फॉर्मेट इज लाइक एक्सेप्टेबल, विच इज नॉट एक्सेप्टेबल, हाउ कंपनीज आर गोइंग टू बी प्रोड्यूसिंग सम इन हाउस, उनके अपने होते हैं लेटर स्टाइल होते हैं जो कि लेटर पैटर्न फॉर्मेट बनाते हैं, वो किस तरह लेटर हेड्स होते हैं, वो कैसे यूज करेंगे, वो सारा आपको बताऊंगी। रिपोर्ट्स कैसे लिखेंगे, व्हाट्स द डिफरेंस बिटवीन डिफरेंट टाइप्स ऑफ रिपोर्ट्स, एंड ऑल्सो लॉन्ग एंड शॉर्ट रिपोर्ट्स क्या होती हैं, हम इस पे बात करेंगे। उसके बाद अगला जो आपका आ रहा है पार्ट सी आ गया, इसमें हम केस एनालिसिस एंड प्रेजेंटेशन स्किल्स की बात करेंगे। फिर वही बात है कि इसके ऊपर बहुत ज्यादा डिटेल में आपको केस स्टडी दी जाएगी, आप कैसे एनालिसिस करोगे, आपको प्रेजेंटेशन अगर देनी है तो उसके लिए हाउ वुड यू प्रिपेयर, हाउ वुड यू मेक योर प्रेजेंटेशन, कैसे बनाओगे, ये सारा कुछ हम इस पे करेंगे और देखेंगे कि कितना हम इसको बेहतर तरीके से थोड़ा इंटरैक्टिव करके हम कैसे कर सकेंगे। और जो आपका लास्ट पार्ट आ जाता है बच्चों, दैट्स गोइंग टू बी द एम्प्लॉयमेंट एंड ग्रुप कम्युनिकेशन है आपकी। इसमें एम्प्लॉयमेंट कम्युनिकेशन की अगर आप बात करते हो तो यू आर टॉकिंग अबाउट राइटिंग CVs, हाउ वुड यू बी परफॉर्मिंग इन जॉब इंटरव्यूज, आपने क्या कैसे करनी है, कैसे तैयारी करनी है, इसके ऊपर हम बात करेंगे। इसमें थोड़ी सी इंटरनेट की कम्युनिकेशन की बात भी आ जाएगी, वो भी हम आपको बताएंगे। ईमेल क्या होती है, कैसे होती है, आपको बिल्कुल आता होगा पहले से, बट आई वुड से द टेक्निकलिटीज जो है वो आपसे बात करेंगे। इसके बाद ग्रुप कम्युनिकेशन की बात करेंगे, व्हेन पीपल आर सिटिंग इन द फॉर्म ऑफ ग्रुप, फॉर इंस्टेंस दे आर कंडक्टिंग मीटिंग्स और दे आर हैविंग काइंड ऑफ निगोशिएशन मे बी, और ग्रुप है और कोई डिफरेंट मीडिया से बात कर रहा है, कोई सेमिनार वर्कशॉप है, इसमें सारी चीजों के ऊपर हम और करेंगे। तो दिस इज गोइंग टू बी द लास्ट टॉपिक एक्चुअली वी आर गोइंग टू कवर। तो आपने देखा ये सारा कुछ जो है इट्स ऑल कम्युनिकेशन, नॉट ओनली स्पोकन बट एज वेल एज इट्स गोइंग टू बी रिटन, बिकॉज यू आर इफ वेरी गुड एट राइटिंग तो आप देखिएगा थोड़ी ही देर में अगर आपकी कम्युनिकेशन अच्छी है, आप एक जॉब पे हैं तो आप देखिएगा यू विल स्टैंड आउट ऑफ द क्राउड, आपका क्राउड पीछे रह जाएगा, आप प्रोमिनेंट हो जाएंगे बीच में। क्यों हो जाएंगे? बिकॉज योर बॉस इज गोइंग टू रिलाई अलॉट ऑन यू, वो आपको हर तरह के जो है वो काम आप पे रिलाई कर सकता है। जैसे मुझे याद है बहुत अर्ली डेज में, बिकॉज आई स्टार्टेड टीचिंग ड्यूरिंग माई एजुकेशन, मैं जब यूनिवर्सिटी में पोस्ट ग्रेजुएशन कर रही थी तो मैंने पढ़ाना शुरू कर दिया था और मेरी साथ क्लासेस भी होती थी और मैं पढ़ाती थी। तो दिस इज वाई मैं आई कम अक्रॉस मेनी मेनी स्टूडेंट्स हु आर टू लाइक मेच्योर और बहुत बड़े बड़े लोग हैं, बट दे ऑलवेज टेल मी कि मैंने उनको पढ़ाया हुआ है, तो आई फील जस्ट काइंड ऑफ प्राइड इन दैट। कि मुझे याद है कि मैंने एक दफा एक वर्कशॉप कराई थी व्हेन आई वाज माय सेल्फ स्टूडेंट, जैसे मैंने भी आपको बताया है,
वो एक वर्कशॉप थी, किसी कंपनी की ट्रेनिंग आई थी, और मेरे साथ जो यहाँ पे सीनियर ट्रेनर थे, ये आईसीएमई ही की बात कर रही हूँ मैं, ट्रेनर थे, ही वॉज अबाउट टू लीव, उन्होंने किसी फॉरेन कंट्री के लिए चले जाना था. तो हालांकि मुझे ज्वाइन की थोड़ी ही देर हुई थी, तो ही डिसाइडेड कि आई वुड कंटिन्यू हिज वर्कशॉप, उसकी वर्कशॉप को मैं आगे चलाऊंगी. तो एक दिन मैं बहुत घबरा गई कि हाउ कैन आई डू, मेरा तो कोई ऐसा एक्सपीरियंस नहीं है. दो आई वॉज अ डिबेटर इन माई टाइम ऑफ लाइक, मैं जब पढ़ती थी तो मैं एज अ डिबेटर थी मैं, तो मैंने और मैगजीन एडिटर और इस तरह के काम मैंने बहुत किए हुए थे. बट स्टिल टीचिंग इतने बड़े बड़े लोगों को, जो कि कुछ लोग ऐसे भी थे देवर 50+, 30+, 40+, इस एज ग्रुप के लोग, और उनको मैं पढ़ाने लगी. तो उन्होंने कहा नो यू कैन डू दैट, एंड आई रियली अप्रिशिएट दैट पर्सन, कि उनके कहने की करने से मुझे बहुत ज़्यादा एक कॉन्फिडेंस मिला और मैंने उनको पढ़ाना शुरू कर दिया. तो मैं आपको ये बताना चाह रही हूँ कि जो कम्युनिकेशन आपकी स्किल्स हैं, आपने आज से ही कोशिश कर लेनी है कि आप कैसे बेहतर करेंगे, राइट? अब जैसे मैं बच्चों को ये बताया करती हूँ कि व्हाट यू डू इज कि आपने कोई ना कोई स्कॉलर ले लो, किसी स्कॉलर को सुना करो, और कोशिश करो कि अंग्रेजी में हो. अगर उर्दू में स्कॉलर को सुनते हो तो तुम्हारी नहीं बेहतर होगी, ठीक है ना, तुम्हारी जो कम्युनिकेशन है वो बेहतर नहीं हो पाएगी. तो इसलिए इंग्लिश वाले को सुना करो, बी इट एनी जो होते हैं रिलीजियस स्कॉलर है उसको सुन लो. यू आर गोइंग टू बी लर्निंग योर गेटिंग नॉलेज ऑफ कुरान, रिलीजन का आपको बेहतरीन आएगा तरीका. और इसके अलावा टेड टॉक्स है, ठीक है, TED, टेड टॉक्स, यू कैन सर्च ऑन यूट्यूब. अगर जिनको नहीं पता, आपको अगर ये सर्च करो कि जी लेटेस्ट या मोस्ट वॉच्ड टेड टॉक्स या बेस्ट टेड टॉक्स, तो आपको कोई ना कोई ऐसा स्पीकर मिलेगा जो कि क्या कर रहा है, आपको अपनी लाइफ के ऊपर जो उसने कोई रिसर्च की है वो आपको बता रहा है, अपनी लाइफ का क्रक्स आपको बता रहा है. वो आपको ऐसी ऐसी चीजें बताते हैं कि आपका नॉलेज जो है बहुत ज्यादा बढ़ता है. प्लस यू ऑल्सो अंडरस्टैंड देम एंड अंडरस्टैंड हाउ टू स्पीक इंग्लिश एंड व्हाट वर्ड्स दे हैव यूज्ड, यू कैन ऑल्सो यूज दैट. और एक और चीज बस आपको बता दूंगी मैं, जब हमारे भी ग्रुप बन जाते हैं तो यू कैन आस्क मी लॉट मेनी क्वेश्चंस ओवर देयर. मेरी आदत है कि मैं रिकॉर्ड करके भी आपको मैसेज जो है दे दिया करती हूँ, तो हम इसको इस पे यानी करेंगे. और एक और चीज है कि आप मूवीज वगैरह भी वॉच किया करो, ठीक है, वो वाली मूवीज आप अपनी पसंद से बहुत अच्छी, जिसका अगर सबटाइटल्स वाली है तो जरूर देखिए, बिकॉज यू कैन, इफ यू डोंट अंडरस्टैंड अ पर्सन एटलीस्ट यू अंडरस्टैंड द सबटाइटल. कोई अच्छी अच्छी मूवीज जो है वो आप इसको देखा करें. सेकेंडली यू कैन ऑल्सो डू वॉट कि एक और भी काम कर सकते हो कि आपका जो जो आप जितनी भी एनिमेशन में है ना मूवीज, एनिमेटेड मूवीज है, लाइक आपने पहले आपके बचपन में होगी, जैसे आपने लॉयन किंग शायद देखी हो, आपका इसके बाद आइस एज है, इस तरह की बहुत सारी. दीज मूवीज आर ऑल्सो, यू नो वाई आई रिकमेंड दीज मूवीज, द थिंग द रीजन इज दैट दे स्पीक स्लो, यू कैन अंडरस्टैंड देम. सेकेंडली ये स्पीक, दे स्पीक फिलोसफी, उसमें इतनी फिलोसफी होती है कि आप इवन जंगल बुक है आप उसको देख ले, वो ऐसी ऐसी उसमें डायलॉग्स हैं, यू आर सरप्राइज टू सी कि भाई ये हमें कोई मैसेज देना चाहते हैं जिंदगी के बारे में. तो व्हाट शुड डू इज कि आपने अपने आप को थोड़ा सा एक हफ्ते में 2-3 दफा आप ऐसी कोई चीज देखें, स्कॉलर्स को सुने, टेड टॉक्स देख सुने, घर में कोई टाइम बना लें किसी अपने सिबलिंग के साथ, थोड़ी सी अंग्रेजी उनसे बोलें. यू कैन ऑल्सो फाइंड सम ऑफ द फ्रेंड्स जिसके साथ आप कहेंगे फोन के ऊपर हम थोड़ी अंग्रेजी में बात किया करेंगे. तो आप जब तक प्रैक्टिस नहीं करोगे यू कांट डू दैट, तो आपको अच्छी कम्युनिकेशन नहीं आएगी. और आज का ये दौर है कि यू कांट डिनाई द इम्पोर्टेंस ऑफ स्पीकिंग इंग्लिश, ऐसा ही है ना, आप कहीं भी दुनिया में चले जाओ, इफ यू कैन स्पीक इंग्लिश यू आर सेफ, यू कैन मेक पीपल अंडरस्टैंड यू, राइट, यू विल फाइंड समबडी. कोई ऐसे भी छोटे से मुल्क में भी चले जाओ जहाँ पे कोई कॉन्सेप्ट भी नहीं इंग्लिश का होगा, बट यू विल डेफिनेटली फाइंड सम पीपल ऑन एयरपोर्ट जो अंग्रेजी बोल रहे हैं, ठीक है. तो ये आपको मैं बता रही हूँ शुरू में बातें, बहुत सी बातें बताया करूंगी, मेरी आदत है. अलॉन्ग विद टीचिंग मुझे लगता है कि समटाइम्स आई टीच इन अ वे कि आई एम नॉट टीचिंग बट इट्स काइंड ऑफ सर्मन, जैसे एक खुतबा दिया जा रहा होता है ना, इस तरह भी मैं कभी कभी करती हूँ. आपको बताऊंगी जरूर बातें. आई ऑलवेज लाइक दिस थिंग कि मेरी वजह से लोगों को जरूर कोई फायदा हो. आई कम्युनिकेट सर्टेन गुड थिंग्स टू यू
so that it's going to change like a positive change in students. तो थोड़ी सी बात कर लेते हैं आज के जो टॉपिक में जो जो चीजें हमने कवर करनी है हम इसका थोड़ा इंट्रोडक्शन ही बस लेंगे. अभी आपको जो सामने स्लाइड है ना इसकी मैं आपको पर्पस बताती हूँ. ओवर हियर यू सी आप राइट कॉर्नर पे अगर देखो एक पर्सन प्रेजेंटेशन दे रहा है राइट मे बी इट्स अ मीटिंग एंड द प्रेजेंटेशन इज अ पार्ट ऑफ द मीटिंग और उसने कुछ बताना है कंपनी हम कहाँ कर गए प्रोग्रेस क्या हो गई है हमारी मार्केटिंग क्या हुई है कहाँ तक हम पहुंचे हैं द पर्सन इज giving instructions on that and guiding. या हो सकता है जैसे कि आप उससे नीचे वाली देखें जहाँ पे एक तो टाइप हो रहा है ना जो पे ईमेल हो रही है ये मैं कहना चाह रही थी कि रिटन स्पोकन हर तरह से तुम्हें कम्युनिकेशन आनी चाहिए और सबसे नीचे वाला बॉटम राइट साइड पे एक पर्सन खड़ा है और लोगों को राउंड टेबल है उस पर वो कुछ बता रहा है. इट सीम्स लाइक टीम ब्रीफिंग कि एक लीडर है टीम का वो ब्रीफिंग उसको उनको दे रहा है कि हमारा जो है क्या काम है या इन द मिडल ऑफ सम प्रोजेक्ट ही इज गोइंग टू बी आस्किंग पीपल टू बी देयर इन बोर्ड रूम में बैठो और मैं आके कुछ आपसे बात करता हूँ तो यू कैन डू दैट. इस तरह एक दूसरे के अगर दिल में कोई प्रॉब्लम है लाइक प्रॉब्लम से मुराद ये है कि अगर कोई क्वेरीज है कोई क्यूरोसिटी है किसी चीज के बारे में या क्लियर नहीं है चीज तो यू कैन जस्ट आस्क मेनी क्वेश्चन ओवर देयर. इवन समटाइम्स वन पर्सन इज आस्किंग क्वेश्चन अनदर फ्रॉम द ग्रुप इज रिस्पॉन्डिंग आप उसी में से जवाब दे रहा होता है तो आपका मसला हल हो जाता है. फिर आपने देखा है लेफ्ट पे आपको टॉप पे दो आदमी जो हैंडशेक हो रहा है आप देख रहे हो कि दे आर मे बी हैविंग अ डील और दे हैव लाइक एग्रीड ऑन डूइंग समथिंग. वो दो लोग बात सिर्फ कर रहे हैं. सबसे नीचे वाला जो पार्ट है उसमें देखिए एक पर्सन है बहुत सारे लोग उसे इंटरव्यू कर रहे हैं तो इसको इंटरव्यू हम इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन एक टॉपिक है जिसमें हम ये सारी चीजें कवर करेंगे. लेकिन आप देखो कि एवरीवेयर अ पर्सन हु इज टॉकिंग अ पर्सन हु इज कम्युनिकेटिंग और बीइंग कम्युनिकेटेड दूसरे उसको कम्युनिकेट कर रहे हैं तो उसको कम्युनिकेशन स्किल्स चाहिए उसके बगैर क्या होगा वो नहीं कर सकेगा राइट. और ये आपको बात हमने समझाई. और बच्चों बिफोर आई वी कंटिन्यू एक जरूरी बात ये है कि आप लोगों को क्लासेस जो है वो मिस नहीं करनी. आपकी क्लास होती है आप पूरी अटेंड किया करो वरना आपको टिप्स भी नहीं पता चलेंगे कि MCQs किस तरह के आते हैं. ठीक है तो ये बहुत जरूरी है क्लासेस रेगुलरली आपका अटेंड करना. इसके बाद जी मैंने आपको ये अभी तो स्लाइड्स इसलिए रखी हैं ओवर हियर यू सी कि आप इस काइंड ऑफ एक वीडियो कॉन्फ्रेंस हो रही है या एक मीटिंग हो रही है जिसमें ऑनलाइन लोग आपको मौजूद हैं आप लोग यहाँ से बात कर रहे हैं तो इसका मतलब ये होता है कि इतनी वर्सटाइल हो गई है हमारी लाइफ हमारा IT या ICT इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजीज इतनी एडवांस हो गई है कि अब हमें जाकर फेस टू फेस बात करने की भी जरूरत नहीं. व्हाट वी डू इज कि हम ऑनलाइन बात कर लेते हैं. इसी तरह आप देखिए कोई पर्सन शायद इंस्ट्रक्शन दे रहा है नीचे वाली स्लाइड के ऊपर और वो सारी टीम जहां जहां बैठी है वो आपको सुन रही है और आपको देख रही है चाहे आप मुल्क से बाहर हो. तो आपको क्या चाहिए दिस इज ऑल कम्युनिकेशन और इसके क्या एस्पेक्ट्स हैं सारे हमने कवर करने हैं इस सब्जेक्ट के. फिर मैंने आपको एक कॉन्सेप्ट यहाँ पर हम ये दिलेंगे अपने सिलेबस में दैट इज टीम वर्क. आज का जो दौर है उसमें टीम वर्क बहुत इंपॉर्टेंट है. टीम वर्क में हम ये देखते हैं कि एवरीबडी इज पुटिंग एनर्जी इनटू अचीविंग गोल्स और जो गोल्स होते हैं ना वो कलेक्टिव गोल्स होते हैं ऑर्गेनाइजेशन के गोल्स हैं. आप सारे मिलकर एफर्ट कर रहे हो और ऑर्गेनाइजेशन के गोल्स को अचीव करोगे. हम इसको सिनर्जी भी कहते हैं. सिनर्जी जो होती है वो भी पूलिंग ऑफ एक्सपर्टीज है. आप सारे पूल करते हो सारी अपनी अपनी नॉलेज को इकट्ठा करके इस्तेमाल करोगे तो सिनर्जी जो है इसका कॉन्सेप्ट भी है. उसके बाद आप ये भी देखते हैं कि हर तरह के ग्रुप्स हैं और आज का जैसे दौर चल रहा है हम आहिस्ता आहिस्ता स्विच कर रहे हैं फ्रॉम फॉर्मल टू इनफॉर्मल. इनफॉर्मल से बिल्कुल ये मुराद नहीं है कि यू स्टार्ट स्पीकिंग स्लैंग आप बात करना शुरू कर दो ऐसा बिल्कुल नहीं है. आपने बहुत ही सिविलाइज तरीके से हम एक ग्रुप बना लेते हैं एंड वी स्टार्ट वर्किंग ऑन इट. इस तरह टीम वर्क का दौर है और आपने देखा है कि टीम को इफ यू टेक इट एज एन एक्रोनिम तो आप देखते हो लिखा है टुगेदर एवरीवन अचीव्स मोर. तो इसके अलावा कुछ भी तुम इसमें से लफ्ज बना सकते हो बट द थिंग इज दैट डेफिनेटली व्हेन पीपल आर वर्किंग टुगेदर वो कहते हैं ना एक और एक जो है वो
11 होती हैं, बिल्कुल वही है। सैनर्जी का भी यही कॉन्सेप्ट है कि आप अकेले वो अचीव नहीं कर सकते, जब मिलकर हम अपनी स्किल्स इस्तेमाल करते हैं, अपना नॉलेज शेयर करते हैं, अपना एक्सपीरियंस शेयर करते हैं, तो हम क्या करते हैं, बहुत कुछ कंट्रीब्यूट कर रहे होते हैं। इसके बाद आपको ये बताना है, यहाँ पे कम्युनिकेशन बैरियर्स हम देखेंगे। यहाँ पे देखो कुछ तस्वीरें फनी भी लग रही हैं, जिसमें नीचे टॉप पर एक लड़का ऊपर बैठा हुआ है और कुछ लोग जो है वो बहुत ही गुस्से में खड़े हैं, एक दूसरे को ब्लेम गेम शुरू हुई भी है। होता क्या है, व्हेन यू आर टॉकिंग टू पीपल एंड देर आर मेनी मेनी टाइप ऑफ पीपल ओवर देयर, डिफरेंट कल्चर बैकग्राउंड से आते हैं, तो मसला क्या होता है, उनका मसला ये हो जाता है कि उनके अंदर कॉन्फ्लिक्ट्स आ जाते हैं, ठीक है, उनके अंदर कॉन्ट्रडिक्शन आ जाते हैं और वो कॉम्प्रोमाइज करने को राजी नहीं होते। तो इसलिए हम ये चीज भी देखेंगे कि किस तरह से बैरियर्स आएंगे और हम उनको कैसे एड्रेस करेंगे, इस सब्जेक्ट में हमने ये भी देखना है। उसके बाद जी आपके पास है सिलेबस का ये वेटेज, हाँ मैं ये बता चुकी हूँ आपको, मैंने ये सिलेबस आउटलाइन रखी थी और उसके बाद मैंने टॉपिक पढ़ाना शुरू कर देना आपको कि जी आपका बेसिक 35% है, बिजनेस मैसेजेस बनाना सीखोगे 40% है, केस स्टडीज केस एनालिसिस प्रेजेंटेशन 15% एंड द एम्प्लॉयमेंट इन ग्रुप कम्युनिकेशन अभी मैंने आपको डिटेल में दिखाई है और वो 10% है। अब कम्युनिकेशन की बात जो मैं पहले भी कर चुकी हूँ उस पर हम थोड़ा सा स्टार्ट करते हैं, वी गेट सम इंफॉर्मेशन, और अगर हो सके बच्चों यू ऑलवेज कैरी अ पेपर एंड पेन विद यू सो दैट यू कैन राइट डाउन थिंग्स, क्योंकि बाद में तुम भूल जाओगे, आप उसको लिख लिया करो, ठीक है। इसके अलावा मैं बच्चों को एक और टिप भी देती हूँ कि आप ऐसा किया करो कि अपनी नोटबुक जो होती है आपकी उसमें कोई एक पेज ऐसा बना लिया करो, 2-3 पेजेस, इस पर आप अपनी डायरी लिख लिया करो, लाइक देर आर सर्टन थिंग्स पेंडिंग, अभी करनी है तुमने, यू जस्ट राइट इट डाउन, जब कर लिया तो क्रॉस कर दो उसको, ठीक है। तो आपकी डायरी भी होनी चाहिए। उसका मतलब क्या है सारी बातों का, कि हम सारे लोग जो हैं हम क्या करेंगे, वी आर सपोज टू बी वेरी वेरी ऑर्गेनाइज्ड। अगर हम ऑर्गेनाइज नहीं हैं तो हम कहीं के भी नहीं हैं, हमें बिल्कुल समझ नहीं आएगी, वक्त गुजर जाएगा, चीजें जो है वो हम सेटल नहीं कर पाते, तो फिर क्या हो जाता है, हम वी फॉल बिहाइंड अवर स्केड्यूल, हम गोल नहीं अचीव कर सकते। तो आपने क्या करना है, इन चीजों का बहुत ध्यान करना है, राइट डाउन समथिंग विच इज पेंडिंग, या आपकी टू डू लिस्ट होती है, एक टू डू लिस्ट भी से कहती है, आप वो बना लें और वहां पे लिखें कि आपने क्या क्या पढ़ना है, ठीक है। अच्छा एक बात और, मैं जैसे बुक्स का आपको भी बात करी थी, तो बुक्स की अभी आपको मैं थोड़ा सा बताऊंगी बुक्स के बारे में भी, तो अभी हम इसको थोड़ा सा पढ़ लें, बुक का एंड में जिक्र करूंगी। वो बुक्स हैं जो का आपको रिकमेंडेड है, आपके लिखी हुई है उसके ऊपर वेबसाइट पे, लेकिन वो आपके लिए उसको एक्सेस करना इतना इजी नहीं होगा। मैं आपको बताऊंगी आपने कैसे पढ़ना है, राइट, बुक्स दूंगी और नोट्स दूंगी आपको, कहाँ से आप क्या पढ़ेंगे, और इसी तरह MCQs भी देते जाऊंगी ताकि आप उसकी भी साथ साथ तैयारी करें, आपको आइडिया हो जाए, उसके सोल्यूशन भी होगा, आप उसको करेंगे। अच्छा एक बात इसमें फिर जरूरी बता दूंगी आपको कि आपको जो भी आपको दिया जाएगा आप उस पर प्लीज कोशिश किया करो कुछ ना कुछ हिंट्स भी लिखा करो, लाइक आपने एक टॉपिक लिया और उस टॉपिक में क्या आपको इम्पोर्टेंट चीजें जो आपने गेट की हैं आप अगर लिखोगे एक दफा तो आपको वो याद भी रहेगा, ठीक है। तो अब हम इसको स्टार्ट करते हैं कम्युनिकेशन को। सबसे पहले ये जो चीजें मैं स्लाइड पे दे रही हूँ, इट दे आर वेरी इंपॉर्टेंट, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, इसमें से सवाल भी आपको आते हैं। वर्ड कम्युनिकेशन जो है वो आपके लैटिन एक टर्म है जिससे डिराइव हुआ, जिसका मतलब है टू शेयर। उसका जो वर्ड है, इफ यू टेक बैक दैट वर्ड, तो लैटिन वर्ड जो आज नहीं बोले जाते, कम्युनिकेयर लव लिखा है मैंने, जो और भी कुछ जगहों पे डिफरेंट वर्ड्स हैं, लेकिन ये सबसे ज्यादा कॉमनली इसके ऊपर लोगों का लाइक दे हैव द सेम ओपिनियन कि इस वर्ड के मीनिंग है जहां से कम्युनिकेशन का वर्ड डिराइव हुआ है, निकला है। तो देयरफॉर कम्युनिकेशन क्या होगा, इज एक्ट ऑफ शेयरिंग और इम्पार्टिंग इंफॉर्मेशन। आपने शेयर करना है और इंफॉर्मेशन को दूसरों तक पहुंचाना है। कम्युनिकेशन इज डिफाइंड एज अ इंटरचेंज ऑफ थॉट्स और इंफॉर्मेशन बिटवीन टू और मोर पर्संस टू ब्रिंग अबाउट म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग। यानी अगर मैं आपको कुछ समझा रही हूँ, आप मुझे समझा रहे हैं, हमारी म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग
आपस की अंडरस्टैंडिंग डेवलप होगी, अगर होगी तो हम काम कर पाएंगे, अगर होगी तो हम आगे चलेंगे, अगर नहीं होगी तो हम क्या होगा, हम कभी भी उसे अचीव नहीं कर पाएंगे. तो दिस इज एक्चुअली द कॉन्सेप्ट इज दैट यू आर गोइंग टू कम्युनिकेट इन अ वे पीपल वुड अंडरस्टैंड यू, दे वुड थिंक वट इज रिक्वायर्ड एक्चुअली, दे वुड कंसिडर इट. तो ये चीज हम देखेंगे. इसके बाद आपको कुछ डेफिनेशन जो बहुत ही आप समझ लें कि जितनी भी आप बुक्स देखेंगे उनमें इनका जिक्र आएगा. वेबस्टर्स डिक्शनरी में लिखा है, कम्युनिकेशन द प्रोसेस बाय विच इंफॉर्मेशन इज एक्सचेंज बिटवीन इंडिविजुअल्स थ्रू अ कॉमन सिस्टम ऑफ सिंबल्स एंड साइंस ऑफ बिहेवियर. तो आपका एक तो ये डेफिनेशन है कि आपने अपनी लोगों को आपने कम्युनिकेट किया, एक कॉमन सिस्टम ऑफ सिंबल्स है. इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है सिंबल से मुराद ये नहीं कि आप इशारा करें या आप एक स्माइली भेज दें. इट्स नॉट सिंबल. सिंबल कैन बी एनी वर्ड, एनी साइन, एनी डिजिट जिसका तुम इस्तेमाल करोगे ताकि तुम किसी को समझा सको, या कोई साइन है या आपका कोई बिहेवियर का साइन है. फॉर इंस्टेंस, अ पर्सन इज गोइंग समवेयर और वो आपको कहता है कि जी मैं जा रहा हूँ, तो मैं आई एम गोइंग टू बी गोइंग हेड ऑफिस जा रहा हूँ, तो मैंने रिपोर्ट्स कैरी करनी है, तो आपको चाह रहे वहां से, आपने कहा जी फला चीज साथ लेते आना, या इशारे से कह दो, आपने अपनी फिंगर से दो का इशारा किया कि दो ले आना, ठीक है. तो हमने साइन इस्तेमाल किया, हम बोले नहीं, तो इस तरह हमने फिर भी कम्युनिकेट कर लिया. इसी तरह नॉन वर्बल साइन या कुछ भी होता है, दिस इज अ सिंबल और साइन, व्हाटएवर यू यूज आप उसको कर लोगे. अगर आप और आपका दोस्त दूसरे ही पुराने हैं, आप कोड वर्ड भी यूज कर सकते हैं अब दूसरे के लिए, तो तब भी आपको समझ आ जाएगी क्या कहना चाह रहे हो, ठीक है. इसके बाद नीचे रॉबर्ट एंडरसन की जो लिखी भी है वो है, कम्युनिकेशन इज इंटरचेंज ऑफ थॉट्स, ओपिनियंस और इंफॉर्मेशन बाय स्पीच, राइटिंग और साइंस. एक ही बात है, बोलकर, लिखकर या नॉन वर्बल तरीकों से आपने अपनी ओपिनियन को लोगों तक पहुंचाना है, अपनी थॉट्स को पहुंचाना है, लोगों की ओपिनियन लेनी है, लोगों की थॉट्स लेनी है. हम कितना ज्यादा लोगों को इन्फ्लुएंस करते हैं और लोग कितना हमें इन्फ्लुएंस करते हैं. फॉर इंस्टेंस, अब आप सारे लोग जो हैं, आप यहाँ पर कम्युनिकेशन की क्लास पढ़े हो और आपने एडमिशन लिया है, ठीक है, CMA के लिए. आपको किसी ने तो कम्युनिकेट किया है ना कि यू शुड डू दिस एंड यू आर कन्विंस्ड नाउ एंड यू आर डूइंग इट राइट. सो हम जरूर लोगों को अपनी थॉट्स और ओपिनियंस पहुंचाते हैं एंड लोग हमें पहुंचाते हैं. So we do it. And this is called communication. इसके बाद लुईस एलन, जो कि आप देखिएगा उनकी बुक्स भी हैं, उन्होंने लिखा है कम्युनिकेशन इज अ सम ऑफ ऑल थिंग्स. सम मीन टोटल ऑफ ऑल थिंग्स वन पर्सन डज व्हेन ही वांट्स टू क्रिएट अंडरस्टैंडिंग इन द माइंड ऑफ अनदर. जब आप किसी और के दिमाग में कुछ क्रिएट करना चाहते हो, कोई अंडरस्टैंडिंग क्रिएट करना चाहते हो, तो क्या होता है कि आपने जो कुछ भी किया, जो कुछ इशारा किया, बोला, आवाज में स्ट्रेस है तुम्हारी, आवाज में गुस्सा है अगर, या बहुत ही ज्यादा खामोश रह गए हो, व्हाटएवर यू डू, उस सारा टोटल जो है वो क्या है, वो आप दूसरे के माइंड में एक अंडरस्टैंडिंग क्रिएट कर रहे हैं. आप डिस्कशन के दौरान आपने सवाल पूछे, अ पर्सन इज नॉट रिप्लाइंग टू वन क्वेश्चन, तो इसका मतलब है या तो उसको क्वेश्चन समझ नहीं आया, या वो इतना इम्पोर्टेंट नहीं समझता कि आपको जवाब दे, या आपका क्वेश्चन जो है वो आउट ऑफ द वे आपने क्वेश्चन कर लिया था. तो बहुत सारी चीजें हैं जो आपने वहां से गेट कर ली. नेक्स्ट इसी में लिखा है, इट्स अ ब्रिज ऑफ मीनिंग्स, यानी आपने इट्स अ ब्रिज ऑफ मीनिंग के मीनिंग को आपने ब्रिज कर दिया, आपने कवर किया. इट इन्वॉल्व्स अ सिस्टमैटिक एंड कंटिन्यूस प्रोसेस ऑफ टेलिंग, लिसनिंग, अंडरस्टैंडिंग. आप बताते हो, सुनते हो और फिर अंडरस्टैंड करते हो, ये सारा कुछ जो है वो आप कर रहे होते हो. इसके बाद केथ डेविस हैं, ये एक स्पीकर हैं मोटिवेशनल, उन्होंने कहा डिफाइंड कम्युनिकेशन एज अ ट्रांसफर ऑफ इंफॉर्मेशन एंड अंडरस्टैंडिंग फ्रॉम वन पर्सन टू अनदर. इट्स अ वे ऑफ रीचिंग अदर्स विद फैक्ट्स, आइडियाज, थॉट्स एंड वैल्यूज. रीचिंग अदर्स का मतलब है कि लोगों तक अपनी बात कम्युनिकेट करना, लोगों को कन्विंस करना, किस तरह फैक्ट्स बताकर, अपने आइडियाज देकर, थॉट्स देकर और वैल्यूज को कम्युनिकेट करना. देखो वैल्यूज एक बड़ी गहरी बात है, इस पर हम इंशाल्लाह बात करेंगे, लेकिन वैल्यूज आपकी क्या है, आपके प्रिंसिपल्स हैं,
आप जिस पे समझते हैं कि हमें करना चाहिए, एंड देर आर सम स्टैंडर्ड्स, उनको वैल्यूज कहते हैं, वो आपने पास ऑन करनी होती है. आप लोगों को किस तरह करेंगे, ये सारा एक एक व्यू दिया मैंने आपको कम्युनिकेशन का. और जो मैं आपको नोट्स दूंगी उसमें इसकी डेफिनेशंस जो होंगी वो आपने याद करनी होंगी. अभी आप स्लाइड से भी जरूर पढ़ लेना, मैं आपके साथ स्लाइड शेयर कर लूंगी. इट वुड टेक आई थिंक अ डे और टू लग जाएंगे हमें सेटल होने में, तो फिर आपको जो चीजें मिस भी की होंगी वो भी आपको मैं दे दूंगी, आप परेशान मत होइएगा. आपने ये जो स्लाइड है इसको एक नजर जरा देखिए और सोचिए कि क्या हो रहा है, फिर मैं बताऊंगी कि मैंने ये स्लाइड पे क्या रखा है और क्यों रखा है. जी, आपने देखा है कि गाड़ी एक बनती है. सबसे पहले कोई पर्सन उसका एक स्केच बनाता है. कितनी सिंपल सी बात लगती है, अ पर्सन इज जस्ट मेकिंग अ स्केच. उसका डिजाइन, उसका जो उसकी सारी इंजीनियरिंग उसके पास है और उसके ऊपर बेस करके वो बनाता है कितनी एरोडायनामिक होगी, या इसके कैस कितने जो व्हील ड्राइव है, किस तरह के इसका है, गियर्स कैसे हैं, या ये इसके पावर विंडोज हैं, व्हाटएवर, फ्यूल इकोनॉमी, सारा कुछ करके वो एक बनाता है और एक पूरी टीम उसको डिसाइड करवाती है. फिर उसके ऊपर एक प्रॉप बनता है, एक मॉडल बनता है, फिर उसको वो ट्राई करते हैं, डिस्प्ले करते हैं, उसके सारे पार्ट्स असेंबल होते हैं और फिर वो मार्केट में आती है और फिर बाय करते हैं और चलाते हैं. तो मैं ये कहना चाह रही हूँ, ये सारा कुछ जो कम्युनिकेशन के थ्रू आप तक पहुँचता है, पीपल आर कम्युनिकेटिंग देयर आइडियाज, व्हाट द वर्क दे डू, एक छोटी सी कंपनी से लेकर, से एक कंपनी छोटी सी है वो एक माचिस बनाती है. अब आप कहेंगे माचिस एक क्या इसमें इतनी रॉकेट साइंस है कि ये एक माचिस बनती है और छोटे छोटे स्टिक्स हैं, आगे वो बर्निंग का उसके अंदर लगाकर मटेरियल और साथ उसको इग्नाइट करने के लिए और डब्बों में डाल देते हैं, डब्बियों में. वो एक हम्बल सी प्रोडक्शन है. और आप इसके बाद यहाँ पे देखो, कंप्यूटर्स पे देखो, इसके अलावा जो जो ऑर्गेनाइजेशंस काम कर रही हैं, बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशंस आपको प्रोडक्ट नहीं देती, सर्विसेज दे रही हैं आपको, राइट, आपको सर्विसेज दे रही हैं, जैसे होटल है सर्विसेज देता है आपको, हॉस्पिटल सर्विसेज देते हैं आपको, लॉयर्स आपको सर्विस देते हैं, वो आपको प्रोडक्ट नहीं देते. तो इस तरह आप इंस्टीट्यूट्स हैं, वो जैसे आप पढ़ रहे हो तो हम आपको सर्विस दे रहे हैं, हमको प्रोडक्ट थोड़ी दे रहे हैं. तो ये सारे जो लोग हैं हम एक दूसरे से कम्युनिकेट करके तो फिर ही हम पहुंचते हैं. और एक ऑर्गेनाइजेशन तभी बहुत एक्सेल कर जाती है जब उसके हर पर्सन जो है वो रिस्पॉन्सिबिलिटी ले लेता है, ठीक है, और पास ऑन करता है उस चीज को. देन यू मेक इट लाइक कलेक्टिव गोल को आप फॉलो करते हो, उसको चेस करते हो. तो ये मैं आपको बताना चाह रही थी. इसके बाद हमने हैरल्ड जेनिस है, इसको मैंने, ये मैं आपका सिर्फ जो है बच्चों, दिस इज ओरिएंटेशन सेशन, आप परेशान मत होना, जो पढ़ना है पेपर के लिए मैं आपको बता दूंगी. अभी आपको मैं सारा एक व्यू दे रही हूँ कि हमने क्या क्या कवर करना है और असल में कम्युनिकेशन जो है उसकी जनरली आप इम्पोर्टेंस जो है वो क्या है. हैरल्ड जेनिस हैं, वो असल में ऑर्गेनाइजेशन साइकोलॉजी पर लिखते हैं. अब मैं आपको एक छोटी सी बात बता दूं, क्योंकि हमारा जो कम्युनिकेशन के बाद जो अगला टॉपिक होगा दैट वुड बी ऑर्गेनाइजेशनल कम्युनिकेशन, ठीक है. ऑर्गेनाइजेशन साइकोलॉजी क्या चीज है, इसका मतलब ये है कि पीपल हु आर वर्किंग इन ऑर्गेनाइजेशन, देयर साइकोलॉजी, हाउ वुड दे बी फील लाइक वर्किंग, वो कितने ज्यादा आप समझ सकते हैं मोटिवेटेड हैं, उनका मोरल कितना अप है, और क्या क्या चीजें उन्हें स्ट्रेस देती हैं, क्या चीजें जो है वो उनको मोटिवेट करती हैं, ये सारा कुछ जो है ऑर्गेनाइजेशन साइकोलॉजिस्ट इस चीज को देखते हैं. और अगर ऑर्गेनाइजेशन इज नॉट वर्किंग ऑन द वेल बीइंग ऑफ द वर्कर्स, तो वो कैसे काम करेगी. अगर तुम्हारा वर्कर खुश नहीं है और वो इतना डीमोटिवेटेड है और उसका मोरल डाउन है, वो कैसे काम करेगा. आर्मी है वो किस पे चलती है, पता है आपको, मोरल पे. आप एक्सरसाइज पे गए हैं, आपका कर्नल साहब आपके साथ हैं, आप कप्तान हैं, तो वो सारे लड़के खड़े हैं, वो पूछता है हाउ इज योर मोरल यंग मैन, वो कहता है फाइन सर, ठीक है, और वो कहता है जंप, तो वो जंप लगा देता है. तो अगर मोरल अप नहीं होगा लोगों का, दे वॉन्ट वर्क, ठीक है, और आप
देखेंगे हम, मैं आपको जिक्र भी करूंगी, ना भी सिलेबस में हुआ तो कुछ थ्योरीज है हमारे पास, इसे थ्योरी एक्स, थ्योरी वाई और थ्योरी जी कहते हैं। ये जो थ्योरीज हैं क्या हैं, ये बताती हैं कि लोग काम करना चाहते हैं कि नहीं, क्या उन्हें पुश करना पड़ेगा, या कुछ ऐसे लोग भी हैं जो डंडे के जोर पे काम करते हैं, ऐसे भी लोग होते हैं। तो जब तक उनको सही तौर पर कहते हैं एक डंडा नहीं पड़ेगा, दे वॉन्ट वर्क, इट मीन्स दे आर सपोज टू बी, क्या पुश चाहिए उनको, वरना नहीं काम करेंगे। और आमतौर में देखा जाएगा, आप देखोगे कि आपने भी एक्सपीरियंस थोड़ा बहुत देखा होगा अपने इर्द गिर्द, जो भी कंपनीज में ऑर्गेनाइजेशंस में पीपल आर नॉट गिवन बेटर फैसिलिटीज और उनका पे जो है वो बहुत कम होती है, वो मोटिवेटेड नहीं होते काम के लिए। भला क्यों? बिकॉज उससे उनका लाइफ स्टैंडर्ड जो है, लाइफ स्टाइल है, वो नहीं बन पाता। ठीक है, तो ये मैं आपको ऑर्गेनाइजेशन साइकोलॉजी की बात बताने लगी थी। सेकेंड लाइन में आ जाइए, द वर्ल्ड ऑफ बिजनेस इज अ वर्ल्ड ऑफ एक्शन, ये इसने कहा है, हैरल्ड जेनिस ने। उसने कहा जो दुनिया है बिजनेस की वो एक्शन की दुनिया है कि नहीं? आपने एक एड चलाई टीवी पे और जिस जिसके पास ज्यादा पैसा है वो बड़ा बड़ा सेलिब्रिटी उठाएगा और क्या करेगा, उसका जो ब्रांड एम्बेसडर होगा वो इतना महंगा होगा, राइट? और ही इज इनडायरेक्टली गिविंग मैसेज टू हिज कंपेटिटर, वो जो कंपनी है अपने कंपेटिटर को मैसेज दे रही है कि हम ये अफोर्ड कर सकते हैं, तुम क्या समझते हो? ठीक है, हमने मेसी को एज अ ब्रांड एम्बेसडर लिया है, तो व्हाट डू यू थिंक दैट कंपनी इज, आप अंदाजा कर सकते हैं, ठीक है ना? तो या चलो मेसी को नहीं जानते तो कोई और कर लो, चलो जैसे तुम जानते हो। तो आपने क्या किया है, आपने बताया है लोगों को, तो दिस इज अ वर्ल्ड ऑफ एक्शन। प्रोडक्ट्स आर डिजाइंड, अभी मैंने आपको पीछे तस्वीर दिखाई, प्रोडक्ट डिजाइन हो रही है, मेड बनती है, सोल्ड बेची जाती है, पीपल आर हायर्ड, लोगों को हायर करते हो, सर्विसेज रेंडर्ड और सर्विसेज देते हैं वो लोग और तुम सर्विसेज लोगों को देते हो, पॉलिसीज आर डिवाइज्ड, नई पॉलिसीज बनती हैं, इम्प्लीमेंटेड और उसको लागू किया जाता है, उसको इम्प्लीमेंट किया जाता है, जॉब्स आर लर्न्ड, फिर हम जॉब सीखते हैं, परफॉर्म करते हैं, येट देर इज नो प्रैक्टिकल वे इन विच एनी ऑफ दिस इवेंट कैन टेक प्लेस विदाउट कम्युनिकेशन। ये सारा कुछ जो है किसी भी, ये तुम जो मैंने अल्फाज हैरल्ड जेनिस के लिखे हैं इसको चेंज कर दो, तुम अपने अल्फाज बना लो और तुम देखो कि किसी एक जगह चले जाओ, यू विजिट अ बैंक, यू विजिट अ फैक्ट्री, यू विजिट अ करियाना स्टोर इवन, तो क्या है अगर वो पूरी तौर पे कम्युनिकेटेड नहीं है? एक स्टोर है उसमें एक वर्कर उसने रखा है, वो नहीं बताता कि जी कि कौन सी शेल्फ पे चीजें कम हो गई हैं, खत्म हो गई हैं या एक्सपायर्ड पड़ी हुई है, तो क्या होगा, कोलैप्स हो जाएगा ना। पीपल वॉन्ट कम टू बाय फ्रॉम देयर, वो लोग नहीं आएंगे, नहीं खरीदेंगे, ट्रस्ट नहीं करेंगे। ठीक है, अब जैसे हम जाते हैं जिन स्टोर्स का हमें पता होता है कि दे कैन, हमें बहुत दफा देख लिया है, दे आर नॉट प्लेसिंग एनीथिंग विच इज एक्सपायर्ड या एक्सपायरी के करीब मरने वाली हुई होती है, तो दे आर बाइंग इट एक्चुअली। ठीक है, ऐसे होता है ना, बाय वन गेट वन फ्री, एक तो वो होता है ना जो कि कपड़े खरीद लो, वो तो ठीक है, वो तो खैर है, कोई बात नहीं, आप बाय वन गेट वन फ्री कर लो, बट व्हेन यू आर बाइंग समथिंग लाइक आपको जी सीरियल लगे हुए हैं ऑफ पे, या आपकी जो कोई और चीज खाने वाली स्टॉक पे लगी हुई है ऑफ पे, या आप समझ लें कॉफी पड़ी है, स्टॉक पड़ा हुआ है और वो ऑफ पे लगा हुआ है, तो जरा गौर से पढ़ लेना कि क्या है, एक्सपायरी करीब है। तो ये वाली चीजें जो है क्या है, एवरीथिंग इज कम्युनिकेटेड, अगर कम्युनिकेट नहीं होगी तो हम बिल्कुल खराब हो जाएंगे, कुछ भी नहीं मिलेगा हमें। ठीक है, तो दिस आई वॉन्ट टू टेल यू। इसके बाद जी बहुत इंपॉर्टेंट चीज आप समझ लेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट, हम ये पढ़ेंगे और आइडिया थोड़ा सा लेंगे हम, कि कम्युनिकेशन इज एवर प्रेजेंट फीचर ऑफ बोथ कमर्शियल एंड पर्सनल लाइफ। ये बात गौर से समझे, एवर प्रेजेंट फीचर का मतलब है हमेशा मौजूद रहने वाला एक कैरेक्टरिस्टिक, एक क्वालिटी, किसकी, कमर्शियल यानी बिजनेस की एंड पर्सनल और घर की। और मैं बिलीव करती हूँ कि आपकी जो घर की लाइफ होती है, वेदर यू आर मेल और फीमेल, दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि आप अपना जहन, खूबसूरत जहन लेकर ऑफिस जाते हो या झगड़ों वाला जहन ऑफिस लेके जाते हो, अगर आपके दिमाग में पहले से झगड़े चल रहे हैं,
हाउ वुड यू परफॉर्म, नहीं कर पाओगे ना। और ये भी मैं आपको बता दूं, एक टेड टॉक है, जैसे मैंने भी आपको शुरू में कहा है टेड टॉक सुना करो, एक टेड टॉक है, अगर आप कहेंगे तो मैं आपके साथ लिंक्स भी शेयर कर दूंगी जब हम व्हाट्सएप ग्रुप्स बनाते हैं। आई विल बी शेयरिंग विद यू सम ऑफ द वेरी गुड टेड टॉक्स। अब ये जिसका मैं जिक्र कर रही हूँ ना, ये ऑक्सफोर्ड की एक रिसर्च है और उन्होंने 90 ईयर्स से वो रिसर्च कर रहे हैं। आप सोच रहे होंगे कि बंदा जो है वो 200 साल का है अगर 90 ईयर्स रिसर्च कर रहा है, नहीं ऐसा नहीं। जिन्होंने 90 ईयर्स बैक शुरू की वो हर नए लोगों को पास ऑन करते गए और वो रिसर्च अभी भी चल रही है, लाइव रिसर्च। उस रिसर्च में उन्होंने सबसे पहले जो पहले उन्होंने सब्जेक्ट्स उठाए थे, सब्जेक्ट समझते हो क्या होते हैं, जिन पर एक्सपेरिमेंट किया जाए, ठीक है, चाहे वो एक माइस का एक चूहे है उन पे किया है, पिजन पे किया है तुमने, मंकीज पे किया है, इंसानों पे किया है, वो आपके सब्जेक्ट्स हैं, और पर्टिकुलरली हम जो इंसान है उनको सब्जेक्ट कहेंगे। उन्होंने जो सब्जेक्ट्स उठाए थे जिन पे उन्होंने एक्सपेरिमेंट किया, एक्सपेरिमेंट डजंट मीन कि उन्होंने उनको पिंजरों में बंद कर दिया, इट मींस दैट दे स्टार्टेड टेकिंग देयर लाइफ हिस्ट्री रिकॉर्ड, और फिर वो बूढ़े होते गए। और जब मैंने वो टेड टॉक सुनी है और देखी है, उसमें मैंने उसको उसका फॉलो भी उसको किया, और मैंने जाके देखा कि उनमें से बहुत सारे लोग मर चुके हैं जिन पे रिसर्च स्टार्ट हुई थी, बहुत सारे लोग। और ये भी देखा गया कि जो लोग हेल्दी थे ना, रहे और लंबी उम्र पाई, उनकी पर्सनल लाइफ जो थी वो बहुत हैप्पी थी। देवर हैविंग हैप्पी रिलेशंस, देवर हैविंग हैप्पी पीपल अराउंड, जो उनके आप समझ ले स्पाउस है या उनके उनके जो ऑफस्प्रिंग्स हैं, बच्चे हैं, उनके सिबलिंग्स हैं। तो क्या है, हैप्पी बॉडी हैप्पी माइंड और हेल्दी रहे। तो इस तरह से आप क्या करते हैं कि आपकी जो है हेल्थ रहती है। तो हमें ख्याल करना है, वी आर सपोज टू बी हैप्पी एवरीवेयर, हमें अपने आप से बेहतरी को क्या करना है, इर्द गिर्द प्रोपेगेट करना है। वी हैव टू इम्पार्ट गुडनेस इनटू नेचर इनटू सराउंडिंग। तो उसने कहा है कि दोनों में मौजूद है, वेदर इनिशिएटेड कॉन्शियसली, चाहे तुम कम्युनिकेशन जानबूझ के कर रहे हो, कॉन्शियसली मीन तुम जानते हो तुम कर रहे हो, मैं बोल रही हूँ आई नो, राइट, आई टेक केयर ऑफ माई वर्ड्स, मैं कोई ऐसे वर्ड्स ना या मैं बोलूं या मैं कहीं अपने टॉपिक से दूर ना चली जाऊं, आई हैव टू बी बैक, वरना बच्चे कहेंगे ये क्या हो रहा है, हम क्या पढ़ रहे हैं और पढ़ाया क्या जा रहा है, राइट। तो आप कॉन्शियसली, जैसे उसने एग्जाम्पल दी है, रिपोर्ट या ई मेल लिखते हो, तो मैं आई एम वेरी मच कॉन्शियस, आई एम राइटिंग, आई एम वेरी मच कॉन्शियस, आई एम डिलीवरिंग अ स्पीच। और सबकॉन्शियसली क्या होता है, जो अंदर से हो जाता है तुम्हें पता नहीं चलता, नॉन वर्बल तरीकों से, बॉडी लैंग्वेज के तरीकों से। एक बंदे ने आपको कहा कि जी ठीक है, आई विल बी वर्किंग विद यू, आई एम द पार्ट ऑफ योर टीम, आपने कह दिया ठीक है, लेकिन हाफ हार्टेडली देखो तो सही, कितना ज्यादा डिमोटिवेटेड है, नहीं काम करना चाहता, मत कराओ, इसे मत रखो, कोई और बंदा ढूंढो जो उतनी ही एनर्जी से तुम्हारे साथ काम कर सके, ठीक है। तो ये चीज हम देखते हैं। अब एक जिंदगी के लिए भी और अपनी किताब के लिए भी बात समझ लो, अपने सब्जेक्ट के लिए, हम सब जो लोग हैं ना, बड़ी इंटरेस्टिंग बात है, ये एक आइसबर्ग की एग्जांपल है। आइसबर्ग की एग्जांपल जितने लोग भी राइटर्स हैं या स्पीकर्स हैं, दे यूज दिस एग्जांपल अ लॉट लॉट मेनी टाइम्स दे यूज इट। व्हाई? एक तो बेहतरीन बात ये है कि आपका कॉन्शियस माइंड जो कि नजर आ रहा है लोगों को, आपका बिहेवियर, आपका एटीट्यूड, वो पानी के बाहर है। और मजे की बात बता दूं, जो आइसबर्ग होता है ना, वो 10% दिखता है और 90% पानी के अंदर है। आइसबर्ग क्या है, अगर टाइटैनिक देखी है तो तुम्हें अच्छी तरह पता होगा, या इसके अलावा कितनी दफा आइसबर्ग जो है दे बिकेम द कॉज ऑफ शिपरेक, ठीक है, जहाज तबाह हुए, ऊपर से आपको पानी बर्फ जो है थोड़ी लगती है, लेकिन नीचे बहुत ज्यादा होती है। तो 10% हम लोगों को दिखाई देते हैं, 90% हम लोगों को दिखाई नहीं देते। हम अंदर बहुत कुछ है हमारे,
take example of iceberg, I can tell you my personality, your personality, everybody's personality. 10% दिखते हैं बड़े चालाक हैं, 90% छुपे हुए, ठीक है। और मजे की बात है, मेरी थ्योरी क्या है, मेरी थ्योरी है कि हम इतने चालाक हैं कि हम नजर तो 10% ही आते हैं, वो वाला रुख ऊपर कर लेते हैं हालात के मुताबिक, जहां जाते हैं वैसे बन जाते हैं, है ना। ऐसा किसी हद तक ये ठीक भी है, अगर आप ऑफिस में हैं तो शो यू आर हैप्पी, दो यू आर प्रिटेंडिंग, यू हैव टू बी, करना पड़ेगा। लेकिन अगर तुम किसी को डिसीव कर रहे हो फिर गलत है, फिर गलत है, ठीक है। तो ये बात मैं कर रही हूँ, 90% आपका सबकॉन्शियस माइंड है, 10% क्या है आपका कॉन्शियस, आपकी विल पावर, आपकी मेमोरी, आपकी थिंकिंग, आपकी सब कुछ, ये इसको कॉन्शियस लेवल कहते हैं। और सबकॉन्शियस में आपके बिलीव्स हैं, आपके इमोशंस हैं, आपकी हैबिट्स हैं, आपकी वैल्यूज हैं, आपकी किस तरह से आप रिएक्ट करते हो अपने आप को प्रोटेक्ट करने के लिए, आपकी लॉन्ग टर्म मेमोरी है। हम किसी वक्त बात करेंगे लॉन्ग टर्म शॉर्ट टर्म, ये दोनों ऊपर लिखे हुए, बट दैट्स गोइंग टू बी एक्चुअली शॉर्ट टर्म मेमोरी। ये पिक्चर थी, मैंने गूगल इमेज से उठाई है, मैं इसको चेंज नहीं कर सकती थी, लेकिन इतनी बड़ी हम इस पर बात नहीं करेंगे, सिर्फ समझाने के लिए आपको बताया है। इमेजिनेशन आपका जो है वो भी आपके अंदर होता है, आपकी इंट्यूशन, आपके अंदर एक फील होती है, आपकी गट फीलिंग जिसे कहते हो, ठीक है ना, मेरी गट फीलिंग ये कह रही है। तो आपका सबकॉन्शियस लेवल अंदर होता है, आपको अबाजुकत हम कुछ कर जाते हैं, कुछ कह जाते हैं, बाद में सोचते हैं, इसका मतलब है कि वो चीज आपके सबकॉन्शियस में पड़ी थी। और अगर मैं इस लेवल को और नीचे ले जाऊं तो पता क्या बनता है, आपका अनकॉन्शियस लेवल, यानी बाजुकात मुझे पता ही नहीं चलता। और बाजुकात हमारी पर्सनालिटी में कुछ ऐसी चीजें हमारे साथ ही रहती हैं, ना दुनिया को पता चलता है ना हमें पता चलता है, हम दुनिया से ऐसे ही चले जाते। तो हमारा जो है, और जब हम इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन आगे पढ़ेंगे ना, तब मैं आपको बहुत सी चीजें इसमें बताऊंगी कि हमने अपने आप का एनालिसिस करना सीखना है, हमने अपने आप को समझना सीखना है। हम जब खुद को समझेंगे ना तो दुनिया भी समझ में आ जाती है। तो दिस इज व्हाट वी आर गोइंग टू बी स्टडिंग, सम पार्ट इज देयर बट आई वुड ऐड समथिंग ऑन टू दैट सो दैट आपको ज्यादा समझ आ जाए। तो मैंने आइसबर्ग की मिसाल के जरिए आपको बताया, कुछ चीजें हम बोलते हैं कॉन्शियसली और कुछ चीजें हम सबकॉन्शियसली कर जाते हैं। इसके बाद एक और चीज हमने जो पढ़नी है, आपके बहुत इंपॉर्टेंट है सिलेबस के अंदर, आपकी आउटलाइन में भी है, वो है कम्युनिकेशन प्रोसेस। आज प्लीज एक काम ये जरूर कर लीजिएगा, क्लास के एंड में मैं आपसे वॉलंटियर लूंगी, मैं सजेस्ट करूंगी बच्चों कि मेरी क्लास में एक मेल और एक फीमेल अलग अलग, अगर मुझे नहीं मालूम है कि अभी पता चल जाएगा, मैं आपके मैनेजर से पता कर लूंगी हाउ मेनी फीमेल्स आर देयर, इफ दे आर गोइंग टू बी अ ग्रेट नंबर एज कम्पेयर टू लाइक कि मैं सोच रही हूँ 2-3 लोग हैं से ज्यादा तादाद में है तो हम ये ग्रुप अलग कर सकते हैं, और वट एवर दैट्स गोइंग टू बी कन्वीनियंट फॉर यू, यू कैन कम्युनिकेट टू मी। और अगर हम इसमें से यहाँ पे कर पाते हैं तो यू कैन टेक, आपके जो मैनेजर हैं, आप में से जो वॉलंटियर है वो मेरा फोन नंबर भी वहां से ले सकता है, और फिर वो मुझे क्या करेगा, मुझे आपने व्हाट्सएप ग्रुप में शामिल कर लेना है, या व्हाट्सएप ग्रुप में जिस तरह से भी आप कनेक्ट कर सकेंगे यू आर सपोज टू डू इट। और आपके जो मैनेजर है उनसे भी आप बात कर लेना, और जैसे ही क्लास एंड होती है वहां पर भी हम देख लेंगे किस तरह से करना है, ठीक है। तो हम टॉपिक पढ़ रहे हैं, हमने अभी तक कम्युनिकेशन की डेफिनेशन समझी, अब हम बात करेंगे कम्युनिकेशन प्रोसेस क्या होता है, कम्युनिकेशन कैसे होती है और उसके लिए क्या चाहिए, यानी उसके इंग्रेडिएंट्स क्या है। फॉर इंस्टेंस यू आर वर्किंग ऑन अ रेसिपी, आजकल लॉकडाउन में बहुत लोगों ने रेसिपीज पे काम किया है ना, बाहर नहीं निकल सके और होटल्स बंद है ज्यादा, तो व्हाट पीपल स्टार्टेड डूइंग, हर बंदा जो है वो शेफ बना हुआ है ना, आपको यूट्यूब पे भी नजर आता होगा। तो आपको क्या इंग्रेडिएंट्स चाहिए एक रेसिपी बनाने के लिए, आपको जो चीजें चाहिए आप लेंगे, उसके बगैर आप वो चीज नहीं बना सकते। इफ यू वॉन्ट टू बेक अ केक, उसके लिए आपको चीजें चाहिए, और अगर केक नहीं बनाना, आपने बिरयानी बनानी है, तो यू नीड ऑल टूगेदर डिफरेंट कंपोनेंट्स, डिफरेंट इंग्रेडिएंट्स चाहिए। अब हम बात करें इसी तरह ही, मैंने कम्युनिकेशन करनी है, व्हाट इंग्रेडिएंट्स आर रिक्वायर्ड, कौन कौन होगा तो कम्युनिकेशन होगी। सबसे पहली बात यह है कि आपको एक स्पीकर चाहिए, एक लिसनर चाहिए, अगर स्पीकर नहीं चाहिए तो फिर एक राइटर चाहिए और एक रीडर चाहिए, और
कनेक्टिविटी हो जाएगी। उसके नीचे आप ये देखिए कि आप बाजुकात आप किसी चीज को एनकोड करते हो। अभी हम पढ़ेंगे एनकोडिंग। एनकोड करते हैं, मिसाल के तौर पर मैंने आपसे कहा ट्री, आपके दिमाग में फौरन ट्री आ गया जैसे कि पिक्चर में नजर आ रहा है। लेकिन बड़े मजे की बात यह है कि मेरी कोडिंग बहुत गलत है, एनकोडिंग बहुत गलत है। मैं आपको से कोई खास ट्री की बात करना चाह रही हूं। से मैं कहती हूँ मैंगो ट्री या बनाना ट्री। अब आप देख लें, या जो खजूर का होता है डेट्स का ट्री, कितने फर्क होते हैं। तो मुझे अगर मैं स्पेसिफिकली उनके नाम ले लूंगी, ठीक है, अगर मैं उनके नाम ले लूंगी तो तुम क्लियरली वही सोचोगे या तुम ड्रॉ करना शुरू कर दोगे जो मैंने बोला है। तो इसका मतलब है माय एनकोडिंग द कोड वर्ड्स और द सिंबल्स और द वर्ड आई एम यूजिंग। यहाँ कोड वर्ड का मतलब ये नहीं है कि मैंने अल्फा ब्रावो चार्ली बोलना है, इसका बिल्कुल मतलब नहीं है। इसका मतलब है कि जो तुम्हें मैंने एक चीज कम्युनिकेट करनी थी उसके लिए स्पेसिफिक वर्ड का इस्तेमाल करना, दैट इज कोड फॉर मी, इट कैन बी डिफरेंट कोड फॉर यू। तो आपने एनकोडिंग की, कोडिफाई किया, तुमने डिकोडिंग की और डिकोडिफाई किया, तुम डिकोडिंग करोगे। जैसे आपने देखा ये दो लोग हैं, एक जूनियर एक सीनियर है, वो अपनी शायद रिपोर्ट चेक करा रहा है और वो देख रहा है उसको, वो उसको समझा रहा है कि मैंने कैसी रिपोर्ट दी है। लेकिन जो बिजनेस होता है ना ऑफिस, उसमें ऐसी लैंग्वेज आपने यूज करनी है कि अ पर्सन इफ डजंट सी यू, डजंट मीट यू, या वो कभी आपको मिल भी नहीं सकता, आपने ईमेल कर दी है, किसी और मुल्क में मेल गई है, तो क्या होगा वो आपकी बात को समझ सके। तो आपकी लैंग्वेज जो है आपकी जिम्मेदारी है, दिस इज योर लायबिलिटी, योर रिस्पॉन्सिबिलिटी, इट्स एन ऑब्लिगेटरी पार्ट ऑन योर लाइक टाइप कि यू आर डूइंग व्हाट, कि ऑब्लिगेशन है कि आपने सही एनकोडिंग करनी। मैं इस प्रोसेस को आपको डिफरेंट तरह से दिखाऊंगी। अभी जो आपको नजर आ रहा है ना पांच चीजें जो आपको पर्पल से कलर में, वो पांचों के पांचों जो हैं, दीज आर कंपोनेंट्स, ठीक हो गया। और आपको मैं एमसीक्यूज शेयर करूंगी, आपका मसला हल हो जाएगा कि कौन कौन से नाम है कंपोनेंट्स के। अभी आहिस्ता आहिस्ता ये जो कुछ मैं बता रही हूँ अपनी मेमोरी में सिंक होने दो, उसको जाने दो, आहिस्ता इसको रिटेन करो। एकदम से तुम्हें ना मैं एक्सपेक्ट कर रही हूँ कि आप लोगों को अभी सब कुछ आ जाएगा, और ना ही खुद से इतना एक्सपेक्ट करो कि तुम्हें सब कुछ आ जाएगा। हमें आहिस्ता आहिस्ता बातें समझ में आएंगी। सेंडर जो है एक मैसेज बनाएगा, मैसेज जब वो बनाएगा तो डेफिनेटली एनकोडिंग करेगा और किसी चैनल को सिलेक्ट करेगा और रिसीवर उसको रिसीव कर लेगा। अब ये चैनल की बात बहुत तरह से पढ़ेंगे। सेंडर जो है उसकी कम्युनिकेशन स्किल्स, नीचे लिखा है उसका एटीट्यूड। एटीट्यूड एक बहुत गहरी टर्म है। एटीट्यूड इज एवरीथिंग यू डू, एटीट्यूड इज योर सीरियसनेस और नॉट टेकिंग थिंग सीरियसली इज ऑल योर एटीट्यूड। तो एटीट्यूड तुम्हारा, तुम्हारा एक्सपीरियंस, तुम्हारा कल्चर, तुम्हारा कल्चर क्या है, नॉट ओनली योर होम, नॉट ओनली योर सराउंडिंग, द एरिया वेयर यू लिव, बट द प्लेस वेयर यू वर्क, द डिपार्टमेंट इन विच यू आर वर्किंग, एवरीवेयर यू फाइंड कल्चर। ना सिर्फ कल्चर बल्कि सब कल्चर भी होता है। अब एक पंजाब ले लो, उसका एक कल्चर है, उसके अंदर डिफरेंट सिटीज के अपने अपने कल्चर है, यू कॉल इट सब कल्चर, ठीक हो गया। लाहौर को ले लो, ओनली जस्ट लाहौर और जस्ट कराची, कुछ एरियाज हैं इस्लामाबाद, आपके कुछ एरियाज हैं पॉश एरियाज हैं, कुछ ऐसे एरियाज हैं जहाँ पे जो आपके लिए मिडिल क्लास के ज्यादा लोग हैं, अपर मिडिल क्लास, मिडिल क्लास, लोअर मिडिल क्लास, इस तरह हर एक का कल्चर होगा। तो इसी तरह ऑर्गेनाइजेशन में कल्चर्स हैं, हर डिपार्टमेंट का अपना एक सब कल्चर है, अकाउंट्स डिपार्टमेंट का अपना कल्चर है, 9 बजे आएंगे 5 बजे बंद कर देंगे चले जाएंगे, प्रोडक्शन वालों का अपना कल्चर है, स्टे एंड स्टे एंड स्टे, इस पे इतराज भी नहीं करेगा। और अगर प्रोडक्शन वाले जो हैं, इफ दे आर स्टेइंग बैक लेट, काफी देर काम किया, तो प्रोडक्शन का हेड कहेगा कल आप 9 बजे नहीं आएंगे, कल हम 12 बजे काम शुरू करेंगे, तो किसी को प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक हो गया। तो ये कल्चर है। सेल्फ कॉन्सेप्ट मीन मुझे अपना कॉन्सेप्ट है, सेल्फ अवेयरनेस,
मुझे खुद का पता है, ठीक है, तो ये सारी चीजें जो हैं मुझे बनाती हैं सेंटर को। मैंने मैसेज बनाया, उसको स्ट्रक्चर किया, उसके अंदर मटेरियल डाला, उसको मैंने कैसे ट्रीट किया, कैसे मैंने एनकोड किया, मैंने उसको चैनल को या तो मैंने बोल के बताया, किसी ने, बाकी ये जो फाइव ये छोड़ सकते हैं आप, सिर्फ समझ ले थोड़ा सा तस्वीर से, रिसीवर की भी तमाम वो चीजें जो सेंडर की थी उस मैसेज को समझने में हेल्प करेगी और फिर वो फीडबैक देगा। फीडबैक सेंडर रिसीवर को जोड़ के रखता है, कनेक्टिविटी। अगर आपको मेरी बात समझ में आई तो अगली बात करूंगी, अगर आपको मेरी बात समझ नहीं आई तो ब्रेकडाउन आ जाएगा। योर फीडबैक इज ईदर नेगेटिव और देयर इज नो फीडबैक, जीरो, तुमने कुछ भी नहीं कहा, बात खत्म हो गई। एक ये हमने डायग्राम देखी। इसके बाद हम देखेंगे अब आज का जो दौर है, आज के दौर में तुम क्या कर रहे हो। एक सेंडर है, उसने मीडियम इंटरनेट लिया अपना चैनल इंटरनेट, उसने स्मार्टफोन के जरिए दूसरे रिसीवर को एक मैसेज दिया, उधर से मैसेज गया और उधर से मैसेज आया, मैसेज उसने पढ़ा और मैसेज के अंदर आपको चैट नजर आ रही है। उसने कहा जी मूवी स्टार्ट एट 9, कैन यू ड्राइव अस, हमें ले जाओगे। उसने कहा या वी देयर बाय 8:30, हाँ मैं ले जाऊंगा, ले जाऊंगी, मैं 8:30 वहां पहुंच जाऊंगी, जो पहुंच जाऊंगा ताकि तुम्हें टाइम पे पहुंचा सकूं। तो आपको फीडबैक आ गया। तो ये सारा कुछ क्या है, ये भी कंपोनेंट्स हैं या उसे एलिमेंट्स हैं कम्युनिकेशन के। अच्छा, ये भी हमें बात समझ में आ गई। फिर हमने देखा एक और चीज, एक पर्सन है कुछ कहना चाह रहा है, वो मैसेंजर है या सेंडर है, वो कोडिंग करता है, मैसेज को भेजता है, उसके लिए चैनल इस्तेमाल करता है, स्पीक करके, टेलीफोन के जरिए, सामने आमने बैठकर, वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए, जूम मीटिंग के जरिए, वेबिनार के जरिए, राइटिंग लिखता है, जैसे आपको स्लाइड नजर आ रही है, यू आर जस्ट रीडिंग फ्रॉम द, कर रहे हो, मैंने लिखा था तुमने पढ़ लिया, या मैं तुम्हें खत लिखती हूँ तो यू रीड दैट, आई राइट यू अ रिपोर्ट, सेंड यू, यू रीड दैट रिपोर्ट, या कुछ ग्राफिक्स का इस्तेमाल मैंने किया, मैंने चार्ट वगैरह बना दिए, ग्राफ बना दिए, टेबल्स बना दिए, या मैंने कोई वीडियोस पे डाली, तो सारा कुछ मैंने सोचा कि ये सारे चैनल मुझे चाहिए, एक चाहिए, दो चाहिए, ये मैसेज चला गया और डिकोडिंग हुई, रिसिपिएंट रिसीवर अंडरस्टैंड करेगा और फिर वो उस मैसेज से कुछ ना कुछ, उसका एक इनपुट है, उसका आउटपुट है कि मैसेज गया कि नहीं गया, ये चीज हमने देखनी है। और यहाँ पे नीचे लिखा है एटलीस्ट सम कोड इन कॉमन, यानी हम इनमें से कोई भी जो है कॉमन होते हैं जिसको हम यानी इस्तेमाल करेंगे। तो अभी हम चैनल्स के जो नाम है ना, उसके मीडिया कंपोनेंट्स के, वो हमें याद करने होंगे। अब हम यहाँ पर एक और तरह से कम्युनिकेशन प्रोसेस को देखेंगे, लेकिन जो आपको नोट्स में दूंगी ना वो आप पढ़ लीजिएगा ध्यान से। मैं कहना ये चाहती हूँ आपका जो पेपर है वो एक इसकी कम्युनिकेशन टॉपिक की लिमिट नहीं है, इतनी ज्यादा बुक्स हैं, इतने ज्यादा ऑथर्स हैं, लेकिन हम उतना पढ़ेंगे जितना आपको पेपर में आएगा। और हमारा चूंकि आई टोल्ड यू इन द बिगिनिंग आई वर्क एज एन एग्जामिनर एज वेल विद डिफरेंट बोर्ड्स, मुझे बहुत अच्छी तरह पता है पेपर कैसे बनता है, तो मैं आपके साथ हर चीज शेयर कर लूंगी, यू डोंट वरी अबाउट इट। आपका सिर्फ काम है कि आप पढ़ते रहेंगे, ठीक है, आप उसको समझते रहेंगे। अब मैंने एक और तरीके से आपको कम्युनिकेशन को दिखाया। मैंने कहा जी मैसेज, सेंडर ने मैसेज बनाया, ब्लू वाले कलर से लेफ्ट साइड से देखते हैं, सेंडर ने मैसेज बनाया यानी एनकोडिंग की, या उसके दिमाग में आया उसने एनकोडिंग की, कोई मीडियम या चैनल इस्तेमाल किया, रिसीवर डीकोड किया, रिसीवर ने उसका मतलब निकाला, उसने मैसेज बनाया, उसने उस मैसेज को एनकोड किया, फीडबैक, और वो मीडियम के थ्रू तुम्हारे पास पहुंच गया। इस सारी चीज को सिखाने का मतलब पता क्या था, आई हैव एड समथिंग ओवर देयर व्हिच इज नॉइज एलिमेंट, नॉइज है। अब ये नॉइज क्या है, ये नॉइज जो है वो क्या करेगा, हम वी आर लेफ्ट विद फ्यू मिनट्स, तो मैं आपको बस यहाँ पर ही खत्म करूंगी। और उसके बाद जो है बच्चों, आप में से इफ मैनेजर्स आर लिसनिंग टू मी दे कैन ऑल्सो फैसिलिटेट इसके बाद कि वो व्हाट्सएप जो है उसका कोई जो पहले जिस तरह आपने क्लास में किया होगा, यू कैन शेयर विद मी कि आप जो है वो ग्रुप्स बनाएंगी, ठीक है, तो यू जस्ट कैन टेल मी, आपको वो अनम्यूट कर सकते हैं और यू कैन आई मीन
पुट योर मैसेज समवेयर, चैट कर सकते हो तो वो आप मुझे बताएंगे। तो ये लास्ट चीज बस देख लो कि इसमें नॉइज एलिमेंट आ गया है, मैं आपको कल डिटेल में बताऊंगी, ये एज अ बैरियर है, इससे आगे हम चलेंगे और आपको मैं सारा जो है आपको गाइड करूंगी इसके ऊपर। अभी तक सिर्फ और सिर्फ आपने कम्युनिकेशन क्या होती है, इसकी इम्पोर्टेंस क्या है, हम कम्युनिकेट किस तरह करते हैं, हम कॉन्शियसली अनकॉन्शियसली सबकॉन्शियसली बातें कम्युनिकेट करते हैं, इसके कंपोनेंट्स क्या होते हैं, हर बंदे की कैपेसिटी ऑफ कम्युनिकेशन जो होती है स्किल्स, दूसरे बंदे की भी स्किल्स कैपेसिटी होती है, उसके साथ हम कम्युनिकेट कर पाते हैं और फिर मैसेज जो है वो फ्लो करता है एक से दूसरे को। तो अब आप जरा आई मस्ट बी सेंडिंग मैसेज टू योर कोऑर्डिनेटर्स कि वो आपको किस तरह से करेंगे, और आई कैन डू दैट कि समबडी हु वांट टू बी वॉलंटियर वो आप मुझे बता सकते हैं। ओके यू आर आस्किंग हाउ वी ज्वाइन ग्रुप। सनिया गालिब सीआर बनाना है, ओके बना है सानिया और सनिया एडमिन व्हाट्सएप ग्रुप। अच्छा व्हाट यू डू इज कि आप अभी बुक का पूछ रहे हैं कुछ लोग क्वेश्चंस मैं देख रही हूँ, मैंने आपको बताया है कि बुक जो है मैं आपके साथ व्हाट्सएप पे कर दूंगी, आपको पीडीएफ शेयर कर लूंगी और नोट्स शेयर किया करूंगी और साथ साथ स्लाइड्स भी, ठीक हो गया। और आपको जो है ओके जी, कुछ बच्चे ये भी पूछ रहे हैं कि आपको डेफिनेशन याद करनी पड़ेगी, बस इतनी याद कर लेना कि तुम्हें पहचान हो जाए, राइट। इट डजंट मीन कि क्रैमिंग, हमने क्रैमिंग कुछ नहीं करनी, ठीक है। आप जरा सिलेबस डाउनलोड करो फ्रॉम योर जो आपकी है वेबसाइट, वहां से कर लो और वहां पर ही देखो कौन सी किताबें तुम्हें रिकमेंडेड है उसको देख लो, लेकिन वो किताबें आप नहीं पढ़ेंगे। अगर आपके पास ऑलरेडी वो है या आपके पास अवेलेबल है तो जरूर देख लो, और इवन वो किताबें अगर किसी के पास जैसे बीकॉम की कोई किताब पढ़ी है तो रीडिंग के लिए कोई हर्ज नहीं है, यू कैन डू दैट एज वेल। तो मैं आपको कल जो है उसके ऊपर बता दूंगी, और एक जो बुक जो है वो आप इजीली एक डाउनलोड भी कर सकते हो, जैसे कि अभी मैं आपके मैनेजर से बात कर लूँ जो मैं आपको भिजवा देती हूँ, यू डोंट वरी अबाउट इट, फिर मैं आपको वो भी बता दूंगी जो आप डायरेक्टली डाउनलोड कर सकते हो फ्रॉम इंटरनेट पे जो अवेलेबल होती है, ठीक है, कुछ वेबसाइट्स पे पढ़ी है। दे आर आस्किंग फॉर ज्वाइनिंग इन द ग्रुप, तो आप जो है मैनेजर जो है आई वुड आस्क द मैनेजर, तो फिर वो किसी को फैसिलिटेट हम कर देंगे, तो वो एक पर्सन ग्रुप बनाएगा और यू कैन टेक द पर्सन हु इज मेकिंग अ ग्रुप, यू वुड डू व्हाट, आप जो है मेरा नंबर मैनेजर को कॉल करके वहां से ले लें और मुझे फिर आप साथ शामिल कर लेते, ठीक है। यू कैन डू लाइक दिस आई बिलीव। सो दिस इज द एंड, आई थिंक टाइम इज अप नाउ, वी हैव स्टिल 5 मिनट्स, ओके। यू आर आस्किंग मी अबाउट द नंबर, व्हाट यू डिड लास्ट टाइम, कोई मैसेज मुझे यहाँ पे कर सकता है, यानी लास्ट क्लास में क्या किया था तुम लोगों ने, प्रीवियस क्लास में। Okay. अच्छा जी, here I find 3 people. ओके बच्चों, मैं वेट कर रही हूँ आपके मैनेजर से रिस्पांस का कि ही वुड हेल्प मी इन डूइंग।
वालेकुम। आवाज आ रही है? जी, मुझे आपकी आवाज आ रही है। मैं आपसे ये पूछना चाह रही हूँ कि आप जरा इसको फैसिलिटेट कर दें कि बच्चे जो हैं दे वुड मेक ग्रुप, जिस तरह लास्ट टाइम उन्होंने बना लिया पिछली क्लास के लिए। ऐसा करें क्या है, एक या दो स्टूडेंट को आप ग्रुप बनवा लें, एक फीमेल का बना लें, एक मेल का बना लें, तो ठीक वो दोनों है, नंबर आपके साथ है ना, आपको चैट में आपके साथ है ना, उस पे आंसर क्वेश्चन में आपके साथ शेयर कर लेते हैं, तो आप अपना नंबर उनको सेंड कर देंगे तो वो ग्रुप बना के आपको ऐड कर लेंगे। ओके। और इसमें से लेकिन आई डोंट नो कि ये वॉलंटियर कौन है, मुझे कैसे पता चलेगा? मैम इसमें से ना एक दो बच्चों को आप ना सीआर बना लें, एक गर्ल्स की तरफ से और एक जो ना लड़कों की तरफ से, जी दो ठीक आप है, सीआर बना लें तो वो ग्रुप ऐड कर लेंगे, तो लड़कियां लड़कियों को मैसेज करके आप उनको बता दें कि ये इनका नंबर है, आप इसके कर लें, और दूसरा लड़कों का हो जाएगा। और दूसरा मैम ये है कि लेक्चर इनके ना आप इनकी पोर्टल पे जैसे ही लॉगिन होते हैं तो वहाँ पे डैशबोर्ड में जाएंगे तो वहाँ पे नीचे उनको ना लेक्चर व्यू का नाम, व्यू के नाम से आपके सब्जेक्ट लिखे होंगे, ओके। तो अभी आपकी क्लास खत्म होगी तो तकरीबन आधे घंटे बाद मैं इसको लेक्चर को अपलोड कर दूंगा, तो वो उनको वहां पे व्यू हो जाएगा, दोबारा उसको वो जाके वीडियो देख सकते हैं। ओके फाइन। आई थिंक योर मैसेज, व्हेन यू आर स्पीकिंग दे आर आल्सो लिसनिंग टू यू। मैं सबके पास आवाज जा रही है, इतने स्टूडेंट भी लॉग इन हाँ, है जब सबके पास। सबको आवाज जा रही है, बिल्कुल सही है। अब इस तरह है कि जो वॉलंटियर होना चाहता है, व्हाई नॉट दे आर कॉन्टेक्टिंग यू, वो आपको कॉल कर ले, इज इट पॉसिबल? कॉल कर ले मुझे या आप क्या अपना नंबर, वो अपना आंसर क्वेश्चन में अपना नंबर लिख दे, मैं उससे कॉल कर लूँगा। ओके ठीक है जी। आप आंसर क्वेश्चन में जो लोग वॉलंटियर लिखकर, प्लीज वहां पे बचो, दोज हु वांट टू बी वॉलंटियर्स वो अपना यहाँ पर आई वांट टू बी वॉलंटियर ये करके लिखो, और जो उनका नंबर है वो हम शफीक साहब जो है वो लोकेट कर लेते हैं। इसमें मैम दो बंदों के नंबर आए हैं, एक ठीक है, मोहम्मद आदिल का है और एक है अनस एहसन का है, अच्छा आरिफ, जी, ओके। ये दो नंबर आए हैं तो दो को कर लेते हैं, क्या करें जैसे आप कहती आप हैं। ठीक बिल्कुल, आप इनमें से एक को कर लें, कोई एक को कर लेना, दो को आप कैसे कर सकते हैं? लाइक वन है मैम, पर्सन शुड मेक अ ग्रुप, और फीमेल को अगर है दे वांट टू हैव अ सेपरेट ग्रुप, तो एक फीमेल जो है वो आपको कॉल कर ले, ठीक है ना? ठीक है मैम, एक और है वो अबू आपको बकर। कॉल कर ले, और फिर उसके बाद वहां से जो बाकी फीमेल्स हैं उनको मैसेज दे दिया जाएगा कि दे कैन ज्वाइन ग्रुप, ठीक है, व्हाट्सएप ग्रुप। ठीक है मैम, मैं जो ना अभी कर लेता हूँ, इनका नंबर में नोट कर लेता हूँ, तो मैं इनसे कॉल पे बात करके फिर मैं इनसे कर लेता हूँ मैम। सही, बिल्कुल सही। चलें जी, दैट्स इट नाउ, इंशाल्लाह सी यू टुमारो। अब मैं आज As early as possible, you make the group so that I would be sharing with you books and all that. ठीक हो गया? ठीक बताऊंगा, सिर्फ रिवाइज कराऊंगा तो बात मेरी और भी सुनिएगा। शफीक साहब, should I leave now? जी बिल्कुल मैम, क्लास और टाइम पूरा हो गया तो फिर कल चलेंगे। मुलाकात होती है। मैं ओके जी, थैंक यू, थैंक यू, डिपार्टमेंट अल्लाह। भी